Assalamu alaikum and welcome to this third day of the 1 week faculty development program on MOOCs content creation. I welcome you all to this session, and in the today's session, we will be covering two important topics. One is Office 365 for Education. What is Office 365 for Education and how to avail this Office 365? And then we will be covering how to handle e-text with various online and offline tools. You might be aware about some of the tools like Docs or Word. So we will be covering them vis-a-vis Office 365 for Education. So this is very important as far as MOOCs content creation is concerned. So if you want to create MOOCs content, then you must know how to handle different kind of e-text and how to design e-content. So I am Muhammad Iqbal Bhatt. Let us start. So these are the topics that we are going to cover in this lecture. So what is Office 365 for Education? How to avail Office 365 for Education? Office 365 applications, what are the different applications, the set of applications that are provided with this Office 365? Then we will cover different kinds of text formats, what are various text formats, and then we will finally go to the practical session and know how to deal with e-text using different software. First, what is Office 365? So Office 365 is a free suite of Microsoft hosted services and applications that is intended for educational needs. So jaisa ki aapko pata hi hai ki Office 365 jo hai, it is equivalent to Google G Suite. गूगल जूसी जो हम यूज कर रहे हैं, जिसमें हम गूगल ड्राइव को यूज कर रहे हैं, डॉक्स को यूज कर रहे हैं, शीट्स को यूज कर रहे हैं, गूगल फॉर्म्स को यूज कर रहे हैं, गूगल ड्राइव को यूज कर रहे हैं, सिमिलर काइंड ऑफ एप्लीकेशंस हमें प्रोवाइड करता है माइक्रोसॉफ्ट विद सम एडवांस फीचर्स फ्री ऑफ कॉस्ट. दीज आर फॉर एजुकेशनल पर्पजेज. सो दैट इज कॉल्ड ऑफिस 365. There are different plans of the Office 365. We will be dealing with tier 1, which is for educational purposes. Then there are tier 3 and tier 4, which are paid services. Office 365 provides one of the best solutions for remote learning. As we are dealing with the pandemic, so in this situation, it is necessary to go for remote learning. So for that, you require different kinds of tools, both online as well as offline. So Microsoft Office 365 provides you one of the solutions. It provides a bundle of tools, not a single tool, not two, three. There are dozens of tools that students and educators require to transition into a virtual classroom. So you can use these tools to transition into a virtual classroom. Now, what are the requirements for Office 365? How to avail Office 365 education? For that, you just require an educational email ID, which I hope most of the faculty members of our college are having. Educational email ID is @ of the domain of our college, gdcpulwama.edu.in. That is the only requirement for both students as well as faculty members. So using that email ID, you can avail the Office 365 services. I will show you later on how to sign up for Office 365 using the college email ID. Now, the plan that we are using for educational purposes, that is called the A1 plan. So A1 plan mein kya hai? There are core Microsoft collaboration and productivity tools. Is A1 plan mein. So ye kya provide karta hai? It enables cross-platform collaboration. Remote learning ke liye bohut hi behtareen tool hai. Isme bohut sare applications hai, tools hai, chatting ke liye, email ke liye, Google Drive ka equivalent hai yahan pe, OneDrive. तो इसके अलावा यहाँ पे ऑफिस पैकेज आपको ऑनलाइन फ्री मिल जाता है, उन सब को आप यूज कर सकते हो.
और इन सर्विसेज को यू कैन एक्सेस देम फ्रॉम एनीवेयर एनी डिवाइस बिकॉज दीज आर क्लाउड एप्लीकेशंस. सो क्लाउड एप्लीकेशंस हैव द बेनिफिट दैट यू कैन एक्सेस दीज एप्लीकेशंस फ्रॉम एनी डिवाइस और यू कैन एक्सेस देम फ्रॉम एनीवेयर प्रोवाइडेड यू आर हैविंग द इंटरनेट एक्सेस. सो नाउ व्हाट आर द ऑफिस 365 एजुकेशन एप्लीकेशंस. Here are some of the applications that I have enlisted. These are free of cost. You can use them. You can avail them. You just require an educational email ID and then sign up for the education Office 365 education plan. Class notebook. I will be showing you what this class notebook is, how important this class notebook is, how efficient this class notebook is. Then Delve. Dynamic 365, Excel, Forms, Kezala. Kezala is an equivalent of WhatsApp application, and it is much more efficient than WhatsApp, and it is provided by Microsoft. It is equivalent to WhatsApp, but there is no limit on the number of participants that you can add to the groups. You might be aware that on WhatsApp, in a single group, you cannot add more than 250 participants, but on Kezala, you can add as many as you wish, and it is connected with your OneDrive, the equivalent of Google Drive, so your data is secure. There are lists. OneDrive is the equivalent of Google Drive. OneNote, it is an offline version of this class notebook. And Planner, Power Apps, Power Automate, PowerPoint, Project, SharePoint, Staff Notebook, Stream, which is an equivalent to YouTube, Stream. Sway, Teams is an equivalent to Google Classroom plus Microsoft Google Meet, the chatting app or the online conferencing app that we are using. Teams is providing much more functionalities than the Google Classroom and Microsoft Google Meet. Then we have video, we have whiteboard. Whiteboard is an online and offline application that you can use to simulate whiteboard on your computer screen or on your mobile screen. Then Word application and Yammer. So now some of the applications, class notebook and OneNote. What is this class notebook? OneNote, it provides educators can create notebooks. Jo physical notebooks hum create karte hain, jaise hum notes likhte the, students ke notes likhte the, waisi hi ek application aapko yahan pe milegi, jahan pe aap notes create kar sakte ho, unlimited number of notes, bahut sari functionalities hai isme, main aapko ye baad mein dikhaunga. To ye aapko provide karta hai OneNote. जो यहाँ पे है इस वन नोट का एक है क्लास नोटबुक. क्लास नोटबुक इसी का एक पार्ट है जिसमें आप कोलैबोरेशन कर सकते हो स्टूडेंट्स के साथ. आप स्टूडेंट्स को ऐड करते हो एक नोटबुक को, आप उनके साथ कंटेंट शेयर करते हो स्टूडेंट्स के साथ. स्टूडेंट्स का अपना प्राइवेट एरिया भी आता है जिसको टीचर नहीं देख सकता, कोई और नहीं देख सकता. टीचर का अपना प्राइवेट एरिया आता है जिसको कोई नहीं देख सकता, और वहां पे एक कोलैबोरेटिव एरिया है, कोलैबोरेशन एरिया है जिसमें आप शेयर कर सकते हो डिफरेंट कॉन्टेंट को. So this is class notebook. ये free है सारा हमारे email ID पे. जो कॉलेज का email ID है that is very powerful. मैं आपको इस जो हमारा ये workshop चल रहा है, FDB चल रहा है, इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कितना powerful है, कितनी applications आपको इसके साथ free मिलती है. Not only by Microsoft and Google, but other providers. So this is a screenshot of class notebook. जैसे ये हमारी मैंने एक क्रिएट की थी यहाँ पे BCA सेकंड सेमिस्टर की. यहाँ पे आप डिफरेंट नोट्स क्रिएट कर सकते हो, वर्कशीट ऐड कर सकते हो, पेजेस ऐड कर सकते हो लेफ्ट साइड राइट साइड में. कोलैबोरेशन स्पेस है आपके लिए. कंटेंट लाइब्रेरी है जो आप स्टूडेंट्स के शेयर कर सकते हो. टीचर ऑनली एरिया है, और इसमें कोई स्टूडेंट ज्वाइन नहीं थी, वरना यहाँ पे स्टूडेंट एरिया भी एक आता है जहाँ पे आप हर स्टूडेंट की नोटबुक चेक कर सकते हो, बट स्टूडेंट्स कांट सी अदर स्टूडेंट्स नोटबुक्स. तो ये बहुत ही, ये जो रियल लाइफ में हम करते हैं उसी की साइमुलेशन है यहाँ पे. देन वी हैव डेल. डेल क्या करता है, जब हम बहुत सारे काम करते हैं डिफरेंट एप्लीकेशंस पे, वो ऑर्गेनाइज करना बहुत मुश्किल हो जाता है. सो फ्रीक्वेंटली कौन सी फाइल मैंने खोली थी, तो यहाँ पे डेल आपको एक ऑर्गेनाइजेशन सॉफ्टवेयर देता है जहां पे आप इनको एक ऑर्गेनाइज करते हो डिफरेंट एप्स को, डिफरेंट बॉक्सेस में ऐड करते हो, शीट्स में ऐड करते हो, ताकि आपके लिए इन एप्स को जो डिफरेंट एप्स आपको प्रोवाइड करता है ऑफिस 365, उनको आप हैंडल कर सको, ऑर्गेनाइज कर सको. ये इसका एक व्यू है जो मेरा है डेल.
तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो रिसेंटली मैंने एप्लीकेशन यहाँ पे यूज की है वो आप देख सकते हो। तो मैं इनको डिफरेंट बॉक्सेस में ऐड कर सकता हूँ इनके लिए, तो डिफरेंट शीट्स बना सकता हूँ, इनको फेवरेट्स में ऐड कर सकता हूँ, तो आप इनको यूज कर सकते हो। देन एक्सेल, ऑल यू आर अवेयर अबाउट दिस एक्सेल, द स्प्रेडशीट एप्लीकेशन एंड विजुअलाइजेशन एप्लीकेशन, तो ये भी माइक्रोसॉफ्ट आपको यहाँ पे ऑफिस 365 में वेब वर्जन फ्री प्रोवाइड करता है, नॉट ऑफलाइन वन। देन फॉर्म्स, फॉर्म्स इज द इक्विवेलेंट ऑफ गूगल फॉर्म्स, जैसे आप गूगल फॉर्म्स को यूज करते हो वैसा ही है माइक्रोसॉफ्ट का फॉर्म्स। यहाँ पे भी आप किसी भी किस्म के का फॉर्म क्रिएट कर सकते हो और उस फॉर्म को आप फिर शेयर कर सकते हो और आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो अपने स्टूडेंट से, फैकल्टी से, या जो भी आपके जो पार्टिसिपेंट्स होंगे उनसे। देन केजाला, जैसे मैंने आपको कहा दिस केजाला इज इक्विवेलेंट ऑफ व्हाट्सएप, हम यूज नहीं करते, इसमें बहुत सारे फीचर्स है, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। कॉलेज में कुछ फैकल्टी मेंबर्स को मैंने ये दिखाया था, वो यूज करते हैं ये, इसमें बहुत सारे फीचर्स है, मच मोर देन व्हाट्सएप, जो व्हाट्सएप में उससे बहुत ज्यादा फीचर्स इसमें आपको मिलते हैं। इसमें वीडियो कॉलिंग भी होती है, चैट भी होता है, आप डिफरेंट कंटेंट भी शेयर कर सकते हो, ऑडियो विजुअल ग्राफिकल कंटेंट, इसमें आप क्विज़ शेयर कर सकते हो, और इसमें कुछ बहुत सारे प्री बिल्ट टेम्पलेट्स भी है, वो भी आप यूज कर सकते हो। जो इस वक्त बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वो स्विच कर रही है केजाला की तरफ, क्योंकि ये उनको बहुत ज्यादा फीचर्स प्रोवाइड करता है फ्री ऑफ कॉस्ट। हॉस्पिटल्स इसको यूज कर रहे हैं मैनेज करने के लिए अपने डे टू डे वर्क्स को। तो वर्ड आपको पता ही है, वर्ड क्या है, जो हमारा डेटा प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, तो वर्ड भी ये प्रोवाइड करता है ऑफिस 365। वन ड्राइव क्या है, स्टोरेज, क्योंकि आपको पता है जब आप क्लाउड या ऑनलाइन की बात करते हो तो वहां पे जरूरी आपके पास स्पेस होनी चाहिए, हार्ड डिस्क होनी चाहिए जहां पे आपका डेटा सेव होगा। जैसे ऑफलाइन सिस्टम में मेरी हार्ड डिस्क होती है, वहां पे डेटा सेव हो जाता है, ऑनलाइन कहां पे रहता है, तो इसके लिए आपको गूगल गूगल ड्राइव प्रोवाइड करता है, उसमें आप अपना डेटा सेव करते हो, और जितनी भी एप्लीकेशंस है दे आर कनेक्टेड विद दिस ऐप, विद दिस वन ड्राइव। इसी तरह यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट आपको वन ड्राइव प्रोवाइड करता है, कितना प्रोवाइड करता है, एक यूजर को 1 TB स्टोरेज फ्री ऑफ कॉस्ट, आप 1 TB लाइफ टाइम के लिए स्टोरेज फ्री ऑफ कॉस्ट एक ईमेल आईडी पे अवेल कर सकते हो। तो ये अभी हमें पता ही नहीं, हम यूज नहीं करते, 1 TB आप यूज कर सकते हो, 1024 GB ऑफ स्टोरेज, तो वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड होगी फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगी, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकल में। नाउ सम इस ऑफिस 365 को अवेल करने से पहले यहाँ पे थोड़ा सा और कुछ थ्योरेटिकल पार्ट है, इसको कवर करते हैं, देन वी विल स्विच टू द प्रैक्टिकल पार्ट। तो ऑफिस 365, अब यहाँ पे जो पहला टॉपिक हमारा था, जो हमारी जो टारगेट था हमने रखा था इसमें, कि कंटेंट क्रिएशन मूक्स के लिए कैसे क्रिएट करेंगे। एक तो है मूक्स प्लेटफॉर्म, जैसे मूडल है उस पर सॉफ्टवेयर डाल देते हैं, दूसरा है मूक्स के लिए जो कंटेंट हम बनाते हैं, वीडियो ऑडियो विजुअल ग्राफिकल, उसके लिए एक्सपर्टाइज चाहिए, उसके लिए स्किल चाहिए, सॉफ्टवेयर चाहिए, वो हम यहाँ पे आपको सिखा रहे हैं। तो उसके लिए डिफरेंट सॉफ्टवेयर है, जो बेसिक और फर्स्ट है इसमें, जो कि फर्स्ट क्वाड्रेंट इसका कवर, सेकंड क्वाड्रेंट करता है मूक्स का कवर, दैट इज टेक्स्टुअल इंफॉर्मेशन, ई टेक्स्ट। उस ई टेक्स्ट को आप कैसे हैंडल करोगे, इसके लिए डिफरेंट एप्लीकेशन है, बोथ ऑफलाइन एज वेल एज ऑनलाइन। तो उनके हर एप्लीकेशन जो आप ऑफलाइन में रखते हो उसका एक एक्सटेंशन होता है लास्ट में, और एक्सटेंशन क्या डिजिग्नेट करता है, विच टाइप ऑफ डेटा इट इज होल्डिंग, ये किस एप्लीकेशन का डेटा होल्ड कर रहा है। जैसे अगर आपके पास कोई फाइल है उसका नाम होगा, उसके बाद डॉट और 3 या 4 कैरेक्टर्स का एक्सटेंशन होगा, डॉक डॉट डॉक या DOCX, जो 2006 से पहले ऑफिस हुआ करता था उसका डॉक होता था DOC एक्सटेंशन, फिर ये शिफ्ट हो गया डॉक्स, क्योंकि उन्होंने XML फॉर्मेटिंग, तब तक जो फॉर्मेटिंग वो वर्ड के लिए यूज कर रहे थे दैट वाज RTF रिच टेक्स्ट फॉर्मेटिंग, फिर उन्होंने स्विच किया XML के लिए, उस एक्सटेंशन रखा DOCX, ये कंपेटेबल होते हैं एक दूसरे के साथ। तो डॉक क्या है, वर्ड फाइल है, अगर आपके पास कोई डॉट डॉक फाइल है तो वो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ओपन हो जाएगी। देयर वी हैव डॉट टेक्स्ट, दिस इज द प्लेन टेक्स्ट फाइल, जिसके लिए आप सिंपली नोटपैड यूज करते हो, आप नोटपैड में कोई फाइल लिखते हो उसका एक्सटेंशन डॉट टेक्स्ट रखते हो, दैट मीन्स इट इज अ प्लेन टेक्स्ट विदाउट एनी काइंड ऑफ फॉर्मेटिंग, ना उसमें ग्राफिक कॉन्टेंट होगा, ना उसमें कोई ज्यादा फॉर्मेटिंग होगी, सिंपल फॉन्ट होगा या साइज होगा और फॉन्ट टाइप होगा।
Then we have RTF. RTF means rich text format. Rich text format is the extension for jo Microsoft Word jo doc word pad you deta hai Microsoft word pad ka hai. अगर आपने देखा होगा माइक्रोसॉफ्ट विंडोज में आपको फ्री मिलता है, एक तो नोट पैड फ्री मिलता है, दूसरा वर्ड पैड मिलता है. वर्ड पैड का जो एक्सटेंशन होता है दैट इज आरटीएफ, रिच टेक्स्ट फॉर्मेट. तो आरटीएफ में आप सिंपल फॉर्मेटिंग करते हो, इमेजेस भी ऐड कर सकते हो, लेकिन इट डज नॉट प्रोवाइड यू दैट मच कैपेबिलिटी दैट इज प्रोवाइडेड बाय माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस. जो ऑफिस है इट इज ए कंप्लीट वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर. देन वी हैव डॉट टेक्स्ट, जो साइंटिफिक डॉक्यूमेंट्स लेटेक्स उस डॉक्यूमेंट उसकी फॉर्मेटिंग के लिए आता है. जो साइंटिफिक नोटेशंस होती है जब हम पब्लिकेशंस के लिए जाते हैं तो वो इसी फॉर्मेट में लेते हैं, चाहे स्प्रिंटर या कोई और, तो वो लेटेक्स को ही यूज करते हैं. तो डॉट टेक्स्ट उनका एक्सटेंशन होता है. देन वी आर डॉट पीडीएफ, यू आर ऑल अवेयर पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट. तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट किस काम आता है, अगर ये फॉर्मेट बनाया गया था ओवर द वेब डेटा को ट्रांसफर करने के लिए या फ्रॉम वन सिस्टम टू अनदर, ये पोर्टेबल होता है. इसमें जब हमने एक बार बना दिया तो उसको हम इजीली एडिट नहीं कर सकते जब तक कि हमारे पास पीडीएफ एडिटर ना हो. जब हम पीडीएफ एडिटर को यूज करते हैं तब जाके हम यूज. दूसरा इसमें एक फैसिलिटी थी, अगर आपने कोई फॉन्ट यूज किया है वर्ड में, जिस सिस्टम पे भी आप वो वर्ड फाइल खोलोगे वहां पे वो फॉन्ट अवेलेबल होना चाहिए, अदरवाइज वो आपको एक एरर मैसेज दिखाएगा फॉन्ट मिसिंग. ठीक, पीडीएफ में क्या होता है फॉन्ट एम्बेड हो जाते हैं. आपको फॉन्ट अगर आप यहां से किसी दूसरी जगह पे ट्रांसफर कर रहे हो फाइल को पीडीएफ में, तो वो फॉन्ट से इंक्लूड हो जाते हैं, एम्बेड हो जाते हैं, आपको चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती, आपको फॉन्ट भेजने की जरूरत नहीं पड़ती है. तो पीडीएफ ये शेयरिंग के काम आता है. देन वी हैव ओपन ऑफिस राइटर ओडीटी, जो ये ओडीटी फाइल है. देर आर सम पैकेजेस विच आर इक्वेलेंट टू माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जो वाईसी फैसिलिटीज उसमें कुछ फ्री भी है कुछ पेड भी है. जैसे एक है ओपन ऑफिस, अगर आप वर्ड नेट पे सर्च करोगे ओपन ऑफिस को आप डाउनलोड कर सकते हो, यू कैन यूज इट फ्री ऑफ कॉस्ट. इनका जो एक्सटेंशन होता है डॉट ओडीटी, इसमें आप वर्ड फाइल्स भी खोल सकते हो और इनकी फाइल्स को कन्वर्ट कर सकते हो वर्ड में, ये कंपैटिबल है उसके साथ. इक्विवेलेंट इंटरफेस प्रोवाइड आपको करता है. देन वी हैव डब्ल्यूपीडी वर्ड परफेक्ट, ये भी ऐसा ही एक इक्विवेलेंट है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, तो इसका डॉट पीडी फाइल होता है. Now, this was a bit about the theoretical concepts जो हम इसमें कवर कर रहे थे. Now, let us move to the practical part. ठीक, तो in case you have any question, you can ask. क्योंकि ऑनलाइन भी चल रहा है इस वक्त और ऑफलाइन भी मेरे पास फैकल्टी मेंबर्स है, अगर किसी को कोई क्वेश्चन है यू कैन आस्क, तो अदरवाइज आई विल मूव अहेड. ये एजुकेशनल ईमेल आईडीज के लिए, उन पे खाली वो 5 GB देते हैं. जो गूगल देता है गूगल 15 GB आपको देता है आम जीमेल पे, जो वन ड्राइव मिलती है, जो गूगल ड्राइव मिलती है, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट जो है वो आपको सिर्फ 5 GB देता है. अगर आप आम उनका जो ईमेल आईडी है दैट इज @outlook.com या जो hotmail.com, अगर वो ईमेल आईडी आप उनका यूज करते हो तो आपको मैक्सिमम 5 GB मिल जाएंगे. ये एप्लीकेशन है अभी दिखाएंगे हम, बहुत सारी एप्लीकेशन है इसमें. फिलहाल हमारा जो आज का टारगेट है दैट इज वर्ड प्रोसेसिंग. पहले हम इसको अवेल कैसे करना है वो देखेंगे. तो मैं अपना स्क्रीन पहले शेयर करता हूं. डेफिनेटली मैंने कहा दीज आर क्लाउड एप्लीकेशंस. क्लाउड का मतलब ही है कि जो भी एप्लीकेशन है वो आपके सिस्टम पे इंस्टॉल नहीं है, इट इज इंस्टॉल्ड समवेयर एल्स, जो इनका क्लाउड स्टोरेज है वहां पे इंस्टॉल है. तो इसके लिए नेट चाहिए. So that we are working on that. Soon you will be provided internet connection. Every department will be provided internet connection. इसके लिए हमने एक को hire भी किया था, लेकिन कुछ problems की वजह से वो यहाँ नहीं आ सका. So soon you will be provided internet connection. Then you can use it. Now the first thing is. तो पहला आपको क्या करना है, ऑफिस
365 फॉर एजुकेशन। तो ये माइक्रोसॉफ्ट की इसकी साइट है, डिफरेंट साइट से इसकी लिंक्स। तो ऑफिस 365 फॉर एजुकेशन आपको खोलना है। Thank you.
मैंने म्यूट रखा है। तो यहाँ पे क्लाउड स्टोरेज है जहाँ पे आप डिफरेंट एप्स देख सकते हो। ये क्लाउड स्टोरेज हमारी सारी एप्स हमें मिल गई। नाउ वी कैन मेक यूज ऑफ दीज एप्स। आप अपने मोबाइल फोन पे लॉग इन कर सकते हो ऑफिस 365। ये एप्स आपको वहां पे भी मिल जाएगी, अपने डेस्कटॉप पे, अपने टैबलेट पे, जहां पे भी आपको ये एप्स मिल जाएगी। और जो भी डेटा आप काम करोगे वो सारा इसमें सेव हो जाएगा इस वन ड्राइव में, जो आपको ड्राइव यहाँ पे मिल रही है। तो अब हम इसमें से कुछ को देखेंगे। यह डेल जो मैं कह रहा था, शायद इस पर क्लिक लग गया। तो अभी मैंने कोई डॉक्यूमेंट ना खोला ना मैंने कोई एक्टिविटी की, तो ये वही दिखा रहा है मैंने कब एक्सेस किया आज। तो जब आप इस आइकन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको सारी एप्स मिल जाएगी। आप स्विच कर सकते हो बिटवीन एनी ऐप, ठीक है, आप कोई भी डॉक्यूमेंट खोल सकते हो। तो ये एप्स है हमारी। तो फॉर एग्जाम्पल हम आप वर्ड का इस्तेमाल करते हो, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का, ऑफलाइन फ्री नहीं है इसमें। अगर आपको ऑफलाइन चाहिए तो फिर देन यू हैव टू पे। अदरवाइज ऑनलाइन वर्ड आपको फ्री मिलेगा विद ऑल कैपेबिलिटीज। जितनी भी कैपेबिलिटीज किसमें है ऑफलाइन वर्ड में, वो सारी इसमें अवेलेबल है। और डेटा सेव करने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि ये ऑटोमेटिकली क्लाउड में सेव हो जाता है। तो यहाँ पे डेटा लॉस होने की जरूरत नहीं। जैसे मैं वर्ड को खोलता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को मैंने खोला, तो ये सिमिलर इंटरफेस जो मुझे ऑफलाइन में मिलता है वैसा ही मिल रहा है। I can start from a blank template या मैं कोई template use कर सकता हूँ। यहाँ बहुत सारे office के templates है जो आपको वहां पे मिलते हैं। यहाँ पे है recent documents जो आपने use किया है, pin documents जो आपके साथ share हुए है या discover। तो यहाँ पे for example मैं एक blank document खोलता हूँ, तो ये सारा हमारे डोमेन के साथ कनेक्टेड है। देखो ऊपर जो आ रहा है GDC पुलवामा JK-MY, इसमें SharePoint.com जो साइट बन जाती है, इसमें बहुत सारे एडवांस्ड फीचर्स भी है। फिलहाल आप यहाँ पे देखिए, ये आ गया हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो इस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को मैं यूज कर सकता हूं, यहाँ पे मैं टाइपिंग कर सकता हूं जो भी मुझे करना होगा। यहाँ पे कोई रिक्वेस्ट ये दे रहा है, मैंने कुछ टेक्स्ट यहाँ पे रैंडम लिया। तो यहाँ पे जो भी एडिटिंग आप ऑफलाइन में कर सकते हो वो यहाँ पे सारी अवेलेबल है। इंसर्ट ऑप्शन है, चाहे पेज ब्रेक्स यूज करने हैं, पिक्चर्स इंसर्ट करने हैं, जो भी, ये भी मैं ऑफलाइन में दिखाऊंगा, कवर करूंगा इसमें जो इंपॉर्टेंट फीचर्स है, तो वो सारे आप यूज कर सकते हो। लेआउट्स, डिफरेंट ओरिएंटेशन, मार्जिन वो भी आ रहा है, रेफरेंसेस सेक्शन, रिव्यू जो आपको वहां पे रिबन्स मिल रहे हैं वो सारे आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड इन एडिशन अगर आपने ऑफलाइन एप्लीकेशन भी इंस्टॉल किया है, यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये इसी डॉक्यूमेंट को किसमें खोलेगा, आपके ऑफलाइन में, ठीक है। फिर लेकिन सेव कहाँ पे होगा, आपकी वन ड्राइव में, ऑनलाइन होगा ये सेव, तो आपकी वन ड्राइव में से होगा, आप इसको यूज कर सकते हो। इन एडिशन इसमें एक इम्पॉर्टेंट फीचर जो ऑनलाइन में है वो जो ऑफलाइन में नहीं है, जो मैं परसों कह रहा था कि आप इसमें ट्रांसक्राइब कर सकते हो। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है इसमें। ट्रांसक्राइब का मतलब क्या है, अगर आप लोगों ने कोई ई कंटेंट बनाया, उसके लिए कोई ऑडियो फाइल बना दी, अब आप उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हो, हाउ टू डू दैट, आइदर यू हैव टू लिसन टू द होल डिक्टेशन, तो आपको लिखना है, तो यहाँ पे ये ऑटोमेट है। अगर आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छी है, मेरी तरह नहीं है, देन यू कैन गेट एग्जैक्ट 98% एक्यूरेसी जो आप लोग। तो यहाँ पे ट्रांसक्राइब पे करना है, आप डिक्टेट भी कर सकते हो, वर्बली मैं बोलूंगा ये लिखेगा, हाँ गूगल डॉक्स में, लेकिन वहां पे ट्रांसक्राइब फीचर नहीं है। ट्रांसक्राइब फीचर यहाँ पे इंपॉर्टेंट फीचर एक है, अगर आप कोई ऑडियो फाइल बनाते हो, जैसे मैं यहाँ पे एक फाइल रिकॉर्ड करता हूँ, वॉइस रिकॉर्डर, मैं यहाँ पे रिकॉर्ड करता हूँ, This is for the information of all the faculty members of GDC Pulwama that they are requested to join the FDP class in BCA department. ये recording आपकी आ गई,
मैं इसकी फाइल लोकेशन देखता हूँ, ये है रिकॉर्डिंग मेरी, साउंड उसमें कहीं पे है, ये डॉक्यूमेंट और साउंड रिकॉर्डिंग। आपको क्या करना है, यहाँ पे जाइए ट्रांसक्राइब में, अच्छा हाँ इसमें प्रॉब्लम है क्योंकि मैं टॉर के थ्रू कनेक्टेड हूँ, इसलिए ये प्रॉब्लम दिखाएगा यहाँ पे। मैं इसी को कहीं और पे खोलता हूँ, यहाँ पे ऑडियो नहीं खोलेगा। यहाँ पे ऑफिस को कुछ प्रॉब्लम है, जब इसमें खोलते हैं तो ये ऑफिस नहीं खुल रहा है, ठीक है, इसीलिए मैंने टॉर को यूज किया था। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ट्रांसक्राइब किया, अगर ये वहां पे चला फिर मैं बाद में दिखाऊंगा, यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगी फाइल अपलोड कर दो, जो MP3 फाइल आपको होगी वो अपलोड कर दो, ये उसको टाइम लेगा जितनी बड़ी आपकी फाइल होगी, उसके बाद ये आपको उसकी ट्रांसक्रिप्शन देगा यहाँ पे पूरा टेक्स्ट और किस वक्त पे कौन सा सेंटेंस आपने कहा वो भी, ठीक है, तो ये सारा आपको दे देगा, ये एक फीचर है इसमें। तो ये वर्ड एप्लीकेशन है, इस वर्ड को मैं भी कवर करूंगा ऑफलाइन में, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है। इसी तरह अगर आपको एक्सेल ऑनलाइन यूज करना है, एक्सेल एप्लीकेशन है आपके पास, पावर पॉइंट है, सेम पावर पॉइंट फीचर जो आपको ऑफलाइन में मिलते हैं। इसी तरह आपको यहाँ पे फॉर्म्स मिलते हैं, गूगल फॉर्म जैसे आप क्रिएट करते हो वैसे यहाँ पे फॉर्म्स क्रिएट करते हैं और आप उन फॉर्म्स को शेयर कर सकते हो, यहाँ पे भी सिमिलर इंटरफेस आपको मिलेगा। थोड़ा सा मैं इसका लुक आपको दिखाता हूँ, आज के इस लेक्चर में हम ये सारी कवर नहीं कर सकते, मुझे यहाँ पे आपको एक तो वन नोट दिखाना है क्योंकि वो टेक्स्ट के साथ डील करता है, दूसरा मुझे आपको वर्ड दिखाना है, ठीक, तो ये है क्विज, यहाँ पे मैं क्विजे क्रिएट करूंगा जैसे आप गूगल डॉक्स में क्रिएट कर या गूगल क्विजेज में करते हो, फॉर्म्स में, गूगल फॉर्म्स में करते हो वैसा ही। क्विज का टाइटल डिस्क्रिप्शन दे सकते हो, ऐड न्यू, यहाँ पे आप चॉइसेस ऐड कर सकते हो, डिफरेंट टेक्स्ट ऐड करना है, चॉइस ऐड करना है, रेटिंग ऐड करनी है, डेटा या मेनी मोर यहाँ पे है, आप रेटिंग, लाइक आर्ट, फाइल अपलोड कर सकते हो, तो इसी तरह नेट प्रमोटर या सेक्शन ऐड कर सकते हो, तो डिफरेंट क्विजेज आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से आप फिर इस क्विज को शेयर कर सकते हो अपने स्टूडेंट्स के साथ, जो रेस्पॉन्सेज आ जाएंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे और ये रेस्पॉन्सेज ऑटोमेटिकली एक्सेल में ओपन हो जाएंगे, ऑनलाइन एक्सेल में आप उसको फिर डाउनलोड कर सकते हो, ऑफलाइन में भी खोल सकते हो। तो ये फॉर्म्स ऐप है, तो मुझे जो दिखाना था दैट इज वन नोट, फिर हम वर्ड को कवर करेंगे। ये वन नोट, इसमें जो ये नोट एप्लीकेशन है इट इज ऑल्सो ऑफलाइन, ये आपको ऑफलाइन भी मिल जाएगी क्योंकि इसका एक्सटेंशन डाउनलोड हो जाता है और आप उसको ऑफलाइन भी यूज कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे वन नोट जो यहाँ पे है मेरी ऑफलाइन ऐप भी है, ठीक। अब इसमें आपको क्या करना है, आप जब लॉग इन करोगे इस ऑफलाइन को इंस्टॉल करोगे, आप यहाँ पे डिफरेंट क्लासेस ऐड करोगे, डिफरेंट क्लासेस के लिए या डिफरेंट सेक्शन के लिए नोटबुक्स ऐड करोगे, एड नोटबुक, उसको सेव करोगे, कहाँ पे करना है, आइदर इन वन ड्राइव, ये वन ड्राइव है मेरी, वहां पे सेव कर सकता हूँ, आइदर ऑन द लोकल सिस्टम, आप लोकल ऑफलाइन पे भी कर सकते हो, चलिए इसको इसी में करते हैं जो ऑनलाइन है, इसका नाम रखते हैं FDP क्लास, तो इसका एक सेक्शन बन गया यहाँ पे, ये आपकी नोटबुक है, यहाँ पे डिफरेंट नोटबुक्स जो मैंने क्रिएट की हुई है, ये आपके इस नोटबुक्स में डिफरेंट सेक्शंस हैं, और फिर हर सेक्शन में आप राइट साइड में यहाँ पे डिफरेंट पेजेस ऐड कर सकते हो, तो जैसे यहाँ पे मैं कुछ डे वन, अब जो ये यहाँ पे फॉर्मेटिंग आप करते हो वर्ड की तरह, यहाँ पे हर फीचर आपको मिलता है फॉर्मेटिंग के लिए,
ये वर्ड का इंटरफेस ही है, यहाँ पे आप डिफरेंट फॉर्मेटिंग कर सकते हो, जो भी टेक्स्ट आपको डालना होगा आप वेब लिंक्स डाल सकते हो, इमेजेस डाल सकते हो, अगर कोई वेब पेज है आपके पास, विकी पेज है, उसको डायरेक्टली कॉपी कर दो। मूक्स विकिपीडिया कोई पेज है यहां से, तो मैं इसको सीधे कॉपी कर दूंगा कंट्रोल सी और यहां पे पेस्ट कर दूंगा। ये सारा इसी फॉर्मेटिंग में मुझे यहां पे मिल जाएगा। तो आप नोट्स क्रिएट कर सकते हो। इन एडिशन टू दैट, अगर आपका स्क्रीन जो है टच स्क्रीन है, आप सीधे इस पे लिख सकते हो, ठीक है, किसी भी डायरेक्शन में कहीं पे भी लिख सकते हो, आप इसको कहीं पे भी पोजीशन कर सकते हो जो टेक्स्ट आप लिखते हो, ठीक। तो इसमें बहुत सारे फीचर्स आपको मिलते हैं। हर सेक्शन में आप डिफरेंट पेजेस ऐड कर सकते हो, जितने पेजेस आपकी मर्जी, अनलिमिटेड, देयर इज नो लिमिट ऑन द नंबर ऑफ पेजेस। ये क्लाउड पे सेव हो जाएगा, कोई टेंशन ही नहीं है। इसी तरह जितने सेक्शन आप चाहे ऐड कर सकते हो, डे टू वो सेक्शन ऐड कर दो, फॉर्मेटिंग कर दो, आप इसमें पिक्चर्स इमेज इंसर्ट कर सकते हो, टेबल्स फाइल्स प्रिंट आउट्स, जो भी आपको करना है, स्क्रीन शेयर, बहुत सारे फीचर्स, इवन रिकॉर्डिंग्स, अगर आप कोई रिकॉर्डिंग करना चाहते हो वो भी इसमें स्टूडेंट को एज नोट दे सकते हो। तो ये नोट्स आप क्रिएट कर सकते हो यहाँ पे, देन यू कैन ड्रॉ डायरेक्टली ऑन दिस पेज। ये पेंट भी पेंट की तरह काम करता है, आप डायरेक्टली ड्रॉ कर दो, तो अगर आप अगर टच स्क्रीन है तो बेटर होता है, अगर स्क्रीन टच वाला है तो उस पे आप बहुत सारे फीचर्स ऐड कर सकते हो। देन यू हैव हिस्ट्री रिव्यू, देन यू कैन व्यू डिफरेंट फॉर्मेटिंग्स रिलेटेड टू दिस। दिस इज वन नोट, क्या है ये, वन नोट। देन इन एडिशन टू दैट वी हैव क्लास नोटबुक, ये जो राइट साइड में इसको आ रहा है क्लास नोटबुक, ये है क्लास नोटबुक। अब ये क्लास नोटबुक, इट इज सम एडवांस फीचर्स एडिट टू द नोट, इसमें कुछ एडवांस्ड फीचर्स है, कुछ सेक्शंस है जो कि रियल लाइफ में हमें मिलते हैं। जब हम स्टूडेंट्स की नोटबुक चेक करते हैं, हम उसमें उनको क्विजेस देते हैं, वो फिर मार्क करते हैं, उसका आंसर देते हैं, फिर हमको इवैल्यूएट करते हैं, तो वैसे फीचर्स, थोड़ा साइलेंस, तो यहाँ पे आप स्टूडेंट्स ऐड कर सकते हो, डिफरेंट स्टूडेंट्स, वो स्टूडेंट्स आपको अगर आपने उनको कोई होमवर्क रखा है वो सबमिट करेंगे, वो आप यहाँ पे इवैल्यूएट कर सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे क्रिएट क्लास, ये ऑनलाइन ही चला जाएगा, और यहाँ पे आपको एक क्लास नोटबुक क्रिएट करनी है, जैसे यहाँ पे आपको इसको नाम देना है, कौन सी क्लास नोटबुक क्रिएट करनी है, FDP क्लास नोटबुक या कुछ भी इसका नाम रखेंगे। नेक्स्ट, उसके बाद ये दिखा रहा है कौन से फीचर्स इसमें आपको, एक तो कोलैबोरेशन स्पेस मिल जाएगा जो आप स्टूडेंट्स के साथ कोलैबोरेट कर सकते हो। देन देखो यहाँ पे टीचर भी एडिट कर सकता है, स्टूडेंट अपना एडिट कर सकता है। कंटेंट लाइब्रेरी है जिसमें आप जो डेटा शेयर करना चाहते हो स्टूडेंट्स के साथ वो रख सकते हो। यहाँ टीचर एडिट कर सकता है लेकिन स्टूडेंट कैन ओनली व्यू। देन टीचर ओनली सेक्शन आपको मिल जाएगा जो सिर्फ टीचर्स को मिल जाएगा, जो आप देख सकते हो, अगर आपने अपने लिए कुछ नोट्स रखे या कुछ प्राइवेट सेक्शन उसमें रखा है वो यहाँ पे रख सकते हो। देन स्टूडेंट नोटबुक्स जो स्टूडेंट्स वहां पे कंटेंट, आपने उनको कोई असाइनमेंट दिया है या कुछ दिया है, होमवर्क दिया है, वो देंगे, और देन यू कैन एडिट दैट कंटेंट, करेक्शंस आप कर सकते हो, बेटा यहाँ पे गलती है, जो भी आपको करना होगा। तो ये फीचर्स आपको मिल जाएंगे। देन नेक्स्ट, और यहाँ पे आप स्टूडेंट्स को एड कर सकते हो, जो स्टूडेंट्स आपके यहाँ पे आते हैं आपको उनका ईमेल आईडी देना होगा और उनको आप एड कर सकते हो। अच्छा, टीचर जाते हैं, ये जो पहला वाला सेक्शन था, दिस वाज टू ऐड मोर टीचर्स। अगर आपके एक क्लास एक सब्जेक्ट को मल्टीपल टीचर्स पढ़ा रहे हैं, आप यहाँ पे टीचर्स भी ऐड कर सकते हो, डिफरेंट टीचर्स ऐड कर दो तो वो भी एज कोलैबोरेटर्स बन जाएंगे। देन स्टूडेंट्स टी ब्रेक एक हमने की, आप पीजे भी और मैं कंटिन्यू करता हूँ वरना फिर टाइम लग जाएगा। Then you can add different sections. अगर आप यहाँ पे जो sections आपको मिलेंगे, handouts, class notebook, homework, quizzes, अगर आप अपना कोई section यहाँ पे lab work कुछ या और रखना चाहते हैं, you can add that section. Then next, so this will be the preview of your notebook and create. आपकी एक class notebook बन जाएगी।
ये देखो यहाँ पे अब ऑप्शन दिखा रहा है डाउनलोड क्लास नोटबुक एडियन, ये आप एडियन डाउनलोड कर सकते हो, ये आपको ये मिल जाएगा ऑफलाइन, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी किया है, आई कैन ओपन दिस ओपन इन वन नोट, आप ऑनलाइन भी ओपन कर सकते हो, यू कैन ओपन इट इन द वन नोट, मैं ऑफलाइन में ओपन करता हूँ। मैंने दूसरा अकाउंट खोल दिया, पहले वाले में खोलते हैं। नहीं नहीं ये ऑलरेडी मेरा लॉग इन है ना इसमें अपना ईमेल, इसलिए मुझे उसके थ्रू जो एफडीपी हमने बनाया था उसी के थ्रू लॉग इन करना है। तो मैं फिर से यहाँ पे करता हूँ fdp@gdcpulwama.edu.in। जो पहला वाला है उसमें ऑलरेडी मैं रजिस्टर्ड हूँ, जो मैंने ये वाला खोला था ना नोट, इसमें मेरे अपने अकाउंट्स लॉग्ड इन है, जो मैंने नोट्स बनाए हैं स्टूडेंट्स के लिए डिफरेंट, तो वो मैं यहाँ पे रखता हूँ। यू आर ऑल सेट डन, अभी तक अगर कोई क्वेश्चन है यू कैन आस्क, चाय के साथ साथ क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। ये दोनों है, आपको जो कंफर्टेबल लगता है, लेकिन इसमें बहुत सारे उससे एडवांस्ड फीचर्स है, गूगल से बहुत ज्यादा इन्होंने प्रोवाइड किए, या आप इसमें से कुछ एप्स का यूज कर सकते हो, जैसे ये नोटबुक, ये आपको गूगल में नहीं मिलेगी, ऐसी कोई ऐप नहीं है, तो आप इसका यूज कर सकते हो। आपको ऑनलाइन पैकेजेस मिल रही है वर्ड पावर पॉइंट एक्सेल, उनका इस्तेमाल कर सकते हो, रजिस्टर करो, वन ड्राइव 1 TB की मिल रही है, यू कैन मेक यूज ऑफ दैट, ठीक है। तो ये आपको माइक्रोसॉफ्ट टीम आप यूज कर सकते हो, उसमें कोई लिमिट नहीं है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कितनी बड़ी हो, कितने स्टूडेंट्स हो, ईमेल वो तो आपको सबको मिला है ना, शायद तकरीबन सबको मिला हुआ है, वो नहीं मिला सबको। तो ये नोटबुक आपको जो मिल जाएगी यहाँ पे आपको कोलैबोरेशन स्पेस मिल जाएगा, जो आप उनके साथ कोलैबोरेट कर सकते हो स्टूडेंट्स के साथ, कंटेंट लाइब्रेरी मिल जाएगी आपको, इसके अलावा टीचर ओनली, और जो स्टूडेंट लॉग इन करेगा उसको स्टूडेंट ओनली। यहाँ पे आप सिमिलर जो मैंने अभी नोट दिखाया वैसे ही टेक्स्ट इमेज जो भी आपको एडिटिंग करनी है फॉर्मेटिंग उसको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, ऑनलाइन भी कर सकते हो, आप इसको डेस्कटॉप ऐप में भी ऐड कर सकते हो, ओपन कर सकते हो। क्या कर ये है ना ऐप, ये आपकी क्लास नोटबुक आ गई, यहाँ पे आपके डिफरेंट सेक्शंस है, लाइब्रेरी सेक्शन, डिस्ट्रीब्यूट सेक्शन, तो उसमें ऐड कर सकते हो डिफरेंट सेक्शंस, और उसमें कंटेंट ऐड कर सकते हो फिर। स्लो हो गया, ये सेक्शन है, डिफरेंट सेक्शन आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आप रिनेम उनको स्टार्ट, बहुत अच्छा है। जो सबसे ज्यादा मुझे लगता है प्रॉब्लम है कि हाउ टू मैनेज द अटेंडेंस ऑफ स्टूडेंट्स, अटेंडेंस अटेंडेंस के लिए भी ऐप से पानी ने हाँ वो भी अभी करेंगे हम। देखो जो अगर आप टीम को यूज करते हो तो वहां पे आपको खुद ब खुद अटेंडेंस मिल जाएगी स्टूडेंट्स की जो भी ज्वाइन किया है, तो वो मसला है। दूसरा है क्योंकि जो ऑनलाइन आप क्लासेस करते हो उसमें कुछ एडिन्स आ जाते हैं, उनको आप यूज कर सकते हो,
फॉर्म्स में अक्सर तो हम फॉर्म्स यूज करते हैं, अगर हम नहीं उसमें वैसे अटेंडेंस नहीं आती, जो वाइज उसने क्रिएट किए थे उसमें उसने बेसिक एक फीचर वही ऐड किया है, अटेंडेंस ऑटोमेटिक हो जाती है। तो वाइज ऐप जो हमारे यहाँ कश्मीर के एक डेवलपर ने बनाई ना, कुछ डेवलपर्स ने, वो बहुत अच्छी है क्योंकि उन्होंने वही कुछ फीचर्स दिए, इन एडिशन टू दैट वहाँ पे ऑटोमेटिक अटेंडेंस हो जाती है। तो वाइज ऐप में आप कर सकते हो वहाँ पे। तो अभी तक वन नोट क्लियर है, कैन यू यूज इट नाउ? इजी है, ठीक है। आपको ईमेल मिला हुआ है, आप अगर किसी को ईमेल नहीं मिला हुआ है वो मेरे पास आ सकता है, वी कैन प्रोवाइड हिम। कॉलेज ईमेल आईडी आपको दे सकते हैं, नहीं डिपार्टमेंटल नहीं, अपना अपना रखो, यू कैन यूज दैट। आप अपनी पब्लिकेशंस में उसको यूज कर सकते हो, कहीं पे भी आपको आइडेंटिटी दिखानी होगी कि आप इस कॉलेज के हो, यू कैन मेक यूज ऑफ दैट ईमेल आईडी, वो आपकी आइडेंटिटी है। उसको उसके साथ आपको कितने फीचर्स मिल जाते हैं वो मैं आगे दिखाऊंगा, इतना ही नहीं है, ठीक है। एक तो गूगल का जो आपने देखा वो भी ईमेल आईडी पे ही मिलता है, जनरल एक्सेस बहुत ज्यादा आपको, उसके अलावा कुछ सॉफ्टवेयर बहुत सारे हैं जो आपको उसके थ्रू मिल जाते हैं, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। नहीं इसमें नहीं है, वो गूगल ने दिया है ट्रांसलेट, नहीं उसमें ऑफिस में है, इसमें नहीं है, ऑफिस में है ट्रांसलेट भी, वो मैं देखता हूँ, मुझे याद नहीं उसमें। हाँ हाँ वो वैसा भी है, यहाँ पे स्वे है यहाँ पे एक, तो जब हम प्रेजेंटेशन कवर करेंगे ना, एक डे हमने उसके लिए रखा है, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर सारे हम उस दिन कवर करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा उस दिन, मैं आपको दिखाऊंगा स्वे में। आप प्रेजेंटेशन में कंटेंट डाल दो, वहां पे आपको टेम्पलेट्स खुद मिल जाएंगे, वो बहुत ही इफेक्ट इसी का है, वो स्वे इसी में है, एक ऐप ये है ना यहाँ पे स्वे, तो ये बहुत इंटरेक्टिव है, मैं उसी दिन कवर करूंगा। अब पहले हम इसमें चलते हैं, अब ये तो कवर हो गया, वन नोट भी हो गया, नाउ वी विल स्विच टुवर्ड्स माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जहां पे आप मोस्टली काम करते हो, अपना कंटेंट क्रिएट करते हो, अगर मूक्स के लिए हो या कोई और कंटेंट हो वही पे आप क्रिएट करते हो। तो जो बेसिक एप्लीकेशंस यहाँ पे आपको मिल जाती है उसके लिए, एक तो आप नोटपैड का यूज कर सकते हो, बहुत ही बेसिक है, परसों भी मैंने आपको कहा था इसमें एडिटिंग नहीं है, डॉट टेक्स्ट फाइल हो जाती है। आप वर्ड पैड का यूज कर सकते हो, अगर आपके पास वर्ड नहीं है तो वर्ड पैड का यूज कर सकते हो, यहाँ पे भी थोड़ी बहुत एडिटिंग तो मिल जाती है, इमेजेस इंसर्ट कर सकते हैं, आप बेसिक यहाँ पे जो फॉर्मेटिंग है वो आपको मिल जाती है। अगर आप एडवांस के लिए जाते हो तो उसके लिए यू शुड हैव, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ऑनलाइन भी है ऑफलाइन भी है, ऑनलाइन तो आपको आप फ्री मिल जाएगा इसके साथ, लेकिन जो ऑफलाइन है दैट यू हैव टू परचेज। तो उसकी रिक्वेस्ट भी हमने प्रिंसिपल साहब से की थी कि इसकी सब्सक्रिप्शन अगर मिल जाती तो हर डिपार्टमेंट को कम से कम एक्सेस मिल जाता है, 25 लाइसेंसेस नीडेड है, तो अगर उन्होंने मान लिया तो डिपार्टमेंट को एक एक ऑफलाइन लाइसेंस भी मिल जाएगी। तो ये हमारा है बेसिक इंटरफेस ऑफिस का, सबको पता है। तो लेफ्ट साइड में कुछ क्विक ऑप्शंस है न्यू क्रिएट करने के लिए, ओपन यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है ऑफिस की। राइट साइड में यहाँ पे इंटरफेस में टॉप में आप क्रिएट कर सकते हो, जैसे अभी हमने ऑनलाइन में देखा था, यहाँ पे रिसेंट एप्लीकेशन है तो आप कोई भी डॉक्यूमेंट खोल सकते हो। तो ये डॉक्यूमेंट खुल गया। अब यहाँ पे फर्स्ट जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो है कि पेज सेटअप, जो आपका पेज है जिस पेज पे आप काम कर रहे हो, अगर आपको प्रिंट आउट निकालना है देन यू मस्ट फर्स्ट सेटअप द पेज। आप कौन सा पेज यूज कर रहे हो, लेटर साइज कर रहे हो, A4 कर रहे हो या लीगल साइज कर रहे हो जो 14 इंच का होता है, तो कौन सा वाला कर रहे हो, देन दैट यू कैन सेटअप इन योर लेआउट। यहाँ पे लेआउट में अगर आप जाओगे, ये ऊपर जो ऊपर की ये इनको रिबन्स कहते हैं यहाँ पे, तो ये क्विक एक्सेस है उसके ऊपर, देन वी हैव मेन एडिटिंग एरिया, ठीक है, देन वी हैव स्टेटस बार एट द बॉटम, और इसमें भी कुछ ऑप्शंस है जूम करने के लिए या स्विच बिटवीन डिफरेंट व्यूज। तो यहाँ पे फर्स्ट आपको लेआउट सेटअप करना होगा। लेआउट सेटअप क्यों करना है, क्योंकि जब आप इसको प्रिंट करोगे अगर आपका पेज साइज मैच नहीं हो रहा है तो आपकी फॉर्मेटिंग चेंज हो जाएगी, आपने इस साइज के लिए रखा था वो छोटा है तो वो दूसरी लाइन पे आ जाएगा, वो फॉर्मेटिंग नहीं मिलेगी। तो फर्स्ट यू हैव टू सेट अप द पेज साइज। तो मोस्टली अगर आप ऑनलाइन के लिए इसको फिर पीडीएफ में कन्वर्ट कर रहे हो, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, तो A4 या A3 आप रख, या A4 या लेटर साइज रखते हो, मोस्टली जो हम परचेज करते हैं दैट इज A4, ठीक। तो 8 इंच का होता है, 8.25 इंच का, और 11 इंच इसकी लेंथ होती है, तो यही हम रख सकते हैं। वी कैन गो फॉर
मोर ऑप्शंस, जो डिफरेंट ऑप्शंस है यहाँ पे साइज दिया हुआ है कौन सा वाला कितना है, आप किसी के लिए भी जा सकते हो। तो हम A4 रखेंगे। देन नेक्स्ट ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन दिखा रहा है कि आपको लॉन्ग साइड से प्रिंट करना है कि शॉर्ट साइड से प्रिंट करना है, क्योंकि पेज एक साइड से छोटा होता है 8 इंच का, 8.25 इंच का, दूसरे साइड से 11 इंच का होता है। तो किस साइड से आपको प्रिंट करना है, अगर आप पोर्ट्रेट करोगे तो लॉन्ग साइड से आता है, अगर आप लैंडस्केप करना चाहो तो लॉन्ग साइड से आ जाता है, तो हॉरिजॉन्टल साइड से हमारा आ जाता है, तो मोस्टली हम पोर्ट्रेट रखते हैं। देन थर्ड इज मार्जिन्स। मार्जिन्स क्या है, वो सेक्शन जो आप पेज में छोड़ना चाहते हो। जैसे अब स्कूल डेज में नोटबुक बनाते थे तो पहले ही स्केल से लेफ्ट साइड में एक स्केल छोड़ देते थे लाइन, है ना, और फिर उसको फोल्ड करते थे, अगर स्केल नहीं है तो फोल्ड करते थे। तो ये मार्जिन हम यहाँ पे जरूरी छोड़ते हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो ग्रेड आउट एरिया है यहाँ पे, दिस रिप्रेजेंट्स द मार्जिन, जो मार्जिन आपको छोड़ना है, राइट साइड से कितना छोड़ना है, लेफ्ट साइड से कितना छोड़ना है। जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हमारे पास होते हैं उसमें हम 1.5 इंच लेफ्ट साइड से छोड़ते हैं, 0.5 इंच राइट साइड से, जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं। तो आप इसको चेंज कर सकते हो यहाँ पे, अगर आप ये इसके ऊपर ले जाओगे तो इट कन्वर्ट्स इनटू अ 2-arrow कर्सर, तो इस पे क्लिक एंड ड्रैग करके आप चेंज कर सकते हो। ये दिखा रहा है कि जो लेफ्ट साइड में यहाँ पे 1 दिखा रहा है, तो इसका मतलब है आपका मार्जिन अभी 1 इंच है। तो अगर आप 1.5 रखना चाहो तो ये 1.5 इंच का है, तो 1.5 इंच का आ गया। इसी तरह राइट साइड से आप 0.5 इंच का रख सकते हो, जितना आपको रखना होगा। ऑन टॉप एंड राइट मार्जिन्स, जैसे टॉप पे आपको कितना रखना है और बॉटम में आपको कितना रखना है, ठीक। अब इसके बाद आप अगर कभी कभार डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हो और उस डॉक्यूमेंट में आपके पास डिफरेंट ओरिएंटेशन होता है, डिफरेंट ओरिएंटेशन का मतलब एक पेज लैंडस्केप, एक पेज पोर्ट्रेट, या कुछ पेज उसमें लैंडस्केप हो जाते हैं, तो फिर दिक्कत आ जाती है कैसे इसको हैंडल करेंगे, ठीक है। या आपके डॉक्यूमेंट में कुछ सेक्शंस, वहां पे आप कॉलम्स में डेटा को रिप्रेजेंट करना चाहते हो, कॉलमनर डेटा रिप्रेजेंट कर, जैसे यहाँ पे ऑप्शन है हमारी, डिफरेंट कॉलम्स ऐड कर सकते हैं, 2 columns 3, अगर मैं क्लिक करूं तो ये सारे डॉक्यूमेंट पे अप्लाई हो जाएगा। अगर आप पर्टिकुलर सेक्शन पे फॉर्मेटिंग ऐड करना चाहते हो, हाउ टू हैंडल दैट, अगर आप उसके लिए आपके पास यहाँ पे ब्रेक्स है, इंपॉर्टेंट है इसमें ये ब्रेक्स। ब्रेक्स क्या है, ये आपको पेज को डिवाइड करने में मदद करता है, डिफरेंट सेक्शंस में डिवाइड करने में मदद करता है। देन यू कैन टारगेट द फॉर्मेटिंग एज पर योर सेक्शन, सेक्शन के मुताबिक पूरे होल डॉक्यूमेंट में करना है, एक सेक्शन में करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे पहले कुछ टेक्स्ट लिखता हूं, अब अगर आपको कभी कोई डमी टेक्स्ट लिखना हो, यहाँ पे एक कमांड है जिसको हम रैंड कहते हैं, रैंडम, ठीक है। इसमें 2 आर्ग्यूमेंट जाते हैं, एक कितने पैराग्राफ चाहिए, मैं से मुझे चाहिए 10 पैराग्राफ, दूसरा आपको कितने सेंटेंसेस ईच पैराग्राफ में चाहिए, मुझे चाहिए 10 sentences इन ईच पैराग्राफ। मैं एंटर करूंगा, मुझे टेक्स्ट मिल गया। ये डमी टेक्स्ट कभी कभार काम आ जाता है। रैंड फंक्शन आप यूज कर सकते हो यहाँ पे, RAND, ठीक है, इक्वल टू RAND, ये इसमें हिडन एक फीचर है। तो ये मुझे टेक्स्ट मिल गया, नाउ आई कैन मेक यूज ऑफ दिस टेक्स्ट। तो डिफरेंट मुझे यहाँ पे 10 पैराग्राफ मिल गए। अब क्या चाहते हो, मैं चाहता हूं कि ये जो पहला वाला पेज हो, पहले वाले पेज पे ये वाला डॉक्यूमेंट आ जाए, इतना खाली, ठीक, और लैंडस्केप में आ जाए, पोर्ट्रेट में ना आ जाए, मेरी मर्जी, ठीक है। देन व्हाट यू कैन डू, यू कैन कन्वर्ट इट इनटू अ सेक्शन। आप यहाँ पे सेक्शन स्टार्ट कर सकते हो, तो जहां पे कर्सर ले जाओगे वहां पे सेक्शन ऐड हो जाएगा। ये नीचे दिया हुआ है सेक्शन ब्रेक्स, ठीक है। अगर आप यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे कंटिन्यू क्लिक करोगे, जहां पे आप कर्सर रखोगे वहां पे एक सेक्शन बन जाएगा, जैसे यहां पे, ठीक, एक सेक्शन ऐड हो जाएगा। जो बाकी का टेक्स्ट है या तो वो इसी पेज पे रहेगा या दूसरे पेज पे, डिपेंडिंग अपॉन कि यहाँ पे आप क्या सिलेक्ट करते हो। अगर मैंने नेक्स्ट पेज लिखा तो वो दूसरे पेज पे बाकी टेक्स्ट आ जाएगा और एक सेक्शन एक पेज पे आ जाएगा। अगर आपने कंटिन्यूअस रखा तो ये इसी में आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं तो ये पेज आ गया, ठीक है। नहीं, मैं अभी दिखाऊंगा ना, अगर मैंने ये वाला किया कंटिन्यूअस तो यहाँ पे एक सेक्शन आ गया। अब वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है, सेक्शन कहाँ पे है
वो दिखाई नहीं देगा। इसके लिए एक ऑप्शन है होम पेज पे, ये वाला, ये हम बहुत कम यूज करते हैं, शो हाइड, जो इसमें फॉर्मेटिंग सिंबल्स होते हैं ना वो आपको दिखाई नहीं देते। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको वो दिखाई देंगे जो हिडन चीजें हैं, जैसे ये वाला सिंबल जो यहाँ पे है ना, ये उल्टा पी जैसा, इट रिप्रेजेंट्स ए कैरेज रिटर्न एंटर, ठीक है। इसी तरह अगर आपने सेक्शन ब्रेक ऐड किया है तो वो सेक्शन ब्रेक आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो सेक्शंस आपको डिफरेंट जितने भी ऐड करने होंगे वो आपको दिखाई देंगे। तो अब अगर हम लेआउट पे जाएंगे, यहाँ पे ये देखिए, ये दिखा रहा है सेक्शन ब्रेक है, यहाँ पे अभी तक नहीं दिखा रहा था, ये प्रिंट में नहीं आएगा, दीज आर नॉन प्रिंटेबल सिंबल जो यहाँ पे ये दिखा रहा है, इसकी वजह से कभी कभार इस पर क्लिक हो जाता है फिर बोलते हैं ये क्या आ गया इस पेज में, इसको हाइड कैसे करें। तो यहाँ पे जाइए और आप इसको हाइड कर सकते हो। तो देन अब ये एक सेक्शन आ गया मुझे यहाँ पे, अगर मैं अब लेआउट चेंज कर दूं, लैंडस्केप, खाली ये सेक्शन चेंज हो गया, बाकी जो रेस्ट ऑफ द टेक्स्ट मेरा है दैट इज एज इट इज, जैसा वो था वो वैसा ही रह गया, ठीक है। तो आप यहाँ पे आप फॉर्मेटिंग टारगेट कर सकते हो सिर्फ इस पेज को, ठीक। मैं इस सेक्शन में हूं, मैं इसको मल्टीपल कॉलम्स में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, आई कैन कन्वर्ट इट इनटू मल्टीपल कॉलम्स, थ्री कॉलम्स, तो ये खाली इतना ही टेक्स्ट, थ्री, क्योंकि ये कम टेक्स्ट है, थ्री कॉलम्स में नहीं आएगा, तो इतना ही यहाँ पे आ जाएगा। या मेरा ये टेक्स्ट यहाँ पे है, मैं यहाँ पे एक सेक्शन ब्रेक ऐड करता हूं, यहाँ पे एक और, ठीक। अब ये टेक्स्ट मैं चाहता हूं कि मल्टीपल कॉलम्स में आ जाए, तो मुझे इसको सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं, मैं इस सेक्शन में जाऊंगा, यहाँ पे कॉलम्स में जाऊंगा, थ्री कॉलम्स, तो इतना ही थ्री कॉलम्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सेक्शन ब्रेक्स इज द नेक्स्ट टारगेट, अगर आपको डिफरेंट फॉर्मेटिंग अचीव करनी है कहीं पे, किसी एक सेक्शन को टारगेट करना है तो यहाँ पे जाइए, आपको ये मिल जाएगा, ठीक। इन एडिशन टू दैट, यहाँ पे लाइन नंबर्स आपको विजिबल नहीं होंगे, यू कैन मेक देम विजिबल, ठीक है। हर सेक्शन के लाइन नंबर, किस लाइन पे कौन आ रहा है वो आप देख सकते हो, फिर इन आप इस पे अकॉर्डिंगली काम कर सकते हो। तो ये हाइफिनेशन का है, अगर कोई वर्ड लास्ट में आ गया वहां पे स्पेस नहीं है तो हम क्या करते हैं, वहां पे आधा लिखते हैं, उसके बाद डैश और नेक्स्ट पे चले जाते हैं, ठीक। तो वो हाइफिनेशन आप यहाँ पे ऑटोमेटिक मैनुअल जो भी आपकी रखनी हो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। देन इंडेंटेशन, ये आप यहाँ पे लिख के इसकी इंडेंटेशन चेंज कर सकते हो, जो यहाँ पे टेक्स्ट है। अगर आप इसमें से किसी कॉलम को बड़ा करना चाहते हो, यानी मैं पहले कॉलम को 40% स्पेस देना चाहता हूँ, बाकी को थोड़ा कम, तो वो आप यहाँ पे कॉलम्स में, फिर मोर कॉलम्स, और यहाँ पे आपको इनकी सेटिंग्स आ जाएगी। ये भी यहाँ पे इक्वल लेंथ के है, आप इनमें से किसी को बड़ा कर सकते हो, उतना ही इक्वलेंटली वहां से छोटा हो जाएगा। तो ये हो गया रिगार्डिंग लेआउट डिफरेंट सेक्शंस। तो यहाँ पे कुछ प्रीफॉर्मेटेड या जो मार्जिनस है वो दिए हुए हैं, जो मोस्टली हम यूज करते हैं, जैसे टॉप पे 0.5 इंच, बॉटम पे भी हर जगह पे नैरो, इसी तरह मॉडरेट, वाइड, मिररड पेजेस, तो ये आप इनमें से कोई भी यूज कर सकते हो। देन कम्स द फॉर्मेटिंग सेक्शन, अब आ जाता है कि इस टेक्स्ट को फॉर्मेट करना है। इसके लिए आपको डिफरेंट ऑप्शंस है, यू कैन मेक यूज ऑफ, दो जो फर्स्ट टाइम यूज करते हैं हम इसका फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये फॉन्ट्स आपको दिए हुए, डिफरेंट फॉन्ट्स दिए हुए, मेरे यहाँ पे था हंड्रेड्स है इसमें दिए हुए, ठीक। आप डाउनलोड कर सकते हो, अगर आपके पास कोई फॉन्ट नहीं है, कोई फॉन्ट देखना चाहते हो, आप ऑनलाइन पे जाओ और फ्री फॉन्ट्स कुछ सर्च कर दो, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे 1001 फ्री फॉन्ट्स, डिफरेंट फॉन्ट्स आपको मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पे दिए हुए डेकोरेटिव टाइप के फॉन्ट्स चाहिए, ठीक है, ये आ गया, ये फ्री है, दीज आर फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप क्या कर सकते हो, राइट क्लिक, ये डाउनलोड आ जाएगा, जब आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो एक फाइल डाउनलोड हो जाएगी आपकी, उसको डबल क्लिक करो वो इंस्टॉल हो जाएगी। तो ये फाइल डाउनलोड कर रहा है, मैं इसको ओपन करके, कहाँ गया, मैं पहले इसको ओपन फोल्डर में करता हूं क्योंकि ये जिप फाइल को किसी और, ये
TTF फाइल आपको मिल गई, TTF मीन्स ट्रू टाइप फॉन्ट, TTF फाइल आपको मिल जाएगी, इस पर आप डबल क्लिक करोगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगी। यहाँ पे ये इसका प्रीव्यू दिखाएगा, ऊपर ऑप्शन है प्रिंट करना है कि इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल पे क्लिक कर दो तो ये इंस्टॉल हो जाएगा ड्रिफ्ट वुड। नाउ यू कैन मेक यूज ऑफ दिस ड्रिफ्ट वुड फॉन्ट, अब आप इसको यूज कर सकते हो अपने वर्ड में। यहां पे आप देखते हैं अभी आया कि रिस्टार्ट करना है, ये आ गया ड्रिफ्ट वुड, तो मुझे फॉन्ट मिल गया। तो फर्स्ट फॉर्मेटिंग आप फॉन्ट की कर सकते हो, ऑनलाइन फ्री है बहुत सारे फॉन्ट से, लेकिन चेक करो इलीगल फॉन्ट नहीं है क्योंकि इस पे पेनल्टी भी है क्योंकि मोस्टली कॉपीराइटेड होते हैं। देन फॉन्ट साइज कितने पिक्सल का रखना है, ठीक, उसके बाद आप इन दोनों का ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हो बड़ा या छोटा करने के लिए, लेकिन जिस भी डेटा को आपको फॉर्मेट करना है यू हैव टू फर्स्ट ऑफ ऑल सिलेक्ट दैट, ठीक है, उसी पे टारगेट हो जाएगा ये, तो उसके बाद आप उसको बड़ा छोटा कर सकते हो। और उसके अलावा इनका केस चेंज कर सकते हो, अपर केस में, लोअर केस में, टॉगल केस में, ये डिफरेंट आपको मिल जाते हैं। कैपिटलाइज हर वर्ड को करना है तो ये आपको ऑप्शंस मिल जाएंगी। बोल्ड इटैलिक ये आपको पता ही है, सबस्क्रिप्ट, सुपरस्क्रिप्ट, स्ट्राइक थ्रू, इसके अलावा आप टेक्स्ट की टाइपोग्राफी चेंज कर सकते हो, फर्दर इसमें एडिशन कर सकते हो कुछ, इसका बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, ये सारी ऑप्शन तो आपको पता ही है। सर ऑनलाइन है, ऑनलाइन थे ऑनलाइन थी ना वारे, तो उनको लिंक भेजनी है ना ग्रुप में, मगर ये कर दे, ठीक है सर। तो उसके बाद अगर आपको बुलेटेड टेक्स्ट है तो वो यहाँ पे कर सकते हो, इंडेंटेशन चेंज कर सकते हो, सेंट्रलाइज, लेफ्ट राइट अलाइन, ठीक। अगर आपको स्पेसिंग इन बिटवीन चेंज करनी है दो लाइंस के दरमियान तो वो यहाँ पे चेंज कर सकते हो लाइन स्पेसिंग, या कभी कभार आपको ऑटोमेटिकली जब आप पेस्ट करते हो कहीं से टेक्स्ट उसमें स्पेसिंग आ जाती है एडिशनल, बिफोर भी आ जाती है और आफ्टर द पैराग्राफ, वो आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हो। तो ये ऑप्शंस आपको मिल जाएंगी पैराग्राफ में डिफरेंट। इन एडिशन टू दैट इसमें यहाँ पे क्लिक करने से आपको मोर ऑप्शंस मिल जाएंगे, एक डायलॉग बॉक्स मिल जाएगा जहाँ पे आप डिफरेंट ऑप्शंस को एट अ टाइम सिलेक्ट कर सकते हो और चेंज कर सकते हो। देन बुलेटेड टेक्स्ट है, अगर आप लिस्टेड टेक्स्ट है तो डिफरेंट बुलेट्स यूज कर सकते हो यहाँ पे, जो भी आपको यूज करना है तो डिफरेंट बुलेट्स है। अगर आपको अपना कोई बुलेट यूज करना है यू कैन यूज योर ओन पिक्चर, जैसे मैं बिंग से सर्च करूंगा, कोई सिंबल करेंगे यहाँ पे, जैसे इस फोन को रखेंगे एस सिंबल, तो ये टेक्स्ट इसका यही सिंबल आ जाएगा यहाँ पे, ये छोटा है यहाँ पे आ गया, ठीक है। देन आप इंडेंटेशन कम ज्यादा कर सकते हो इसके जरिए से, इंडेंटेशन अगर राइट अलाइन जितनी स्पेस छोड़नी है लेफ्ट साइड से, देन दीज आर टू ऑप्शंस। अगर आप उर्दू या अरबिक में काम कर रहे हो तो देन दे आर रिटन फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, ठीक है, तो वो ओरिएंटेशन आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। हम इंग्लिश में, हिंदी में लिखेंगे तो लेफ्ट राइट आता है, अगर उर्दू या अरबिक में लिखेंगे तो राइट टू लेफ्ट आता है, तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो ये सारी ऑप्शन, हाँ सीधे लिख सकते हैं उर्दू, यहाँ पे आपको कीबोर्ड चेंज करना पड़ेगा, जैसे मैं यहाँ पे उर्दू कीबोर्ड दे रहा हूं, नाउ आई कैन राइट इन उर्दू, तेरे मैं इसका फॉन्ट कीबोर्ड मैंने इसमें इंस्टॉल किया ना, यू हैव टू फर्स्ट इंस्टॉल द कीबोर्ड। ये मैं उर्दू में लिख रहा हूं, तो आप यहाँ पे उर्दू भी लिख सकते हो, अरबिक लिख सकते हो डायरेक्टली, आपको खाली कीबोर्ड चेंज करना है। आप कीबोर्ड चेंज कैसे कर सकते हो, आपको रीजनल सेटिंग्स में जाना होगा, ठीक है, तो वहां पे कीबोर्ड ऐड कर सकते हो। अगर आपके पास मल्टीपल कीबोर्ड है यू कैन शिफ्ट स्विच बिटवीन डिफरेंट कीबोर्ड बाई प्रेसिंग दिस विंडो की एंड स्पेस बार, विंडो की और स्पेस बार, यहाँ पे मेरे तीन है, उर्दू है, इंग्लिश है, तो मैं स्विच कर सकता हूँ, ठीक है। मैं इस पे डिफरेंट उर्दू फॉन्ट्स फिर अप्लाई कर सकता हूँ, जो उर्दू फॉन्ट्स मैंने इंस्टॉल किए होंगे मैं इंस्टॉल कर सकता हूँ। तो इसके अलावा कुछ प्रीबिल्ट स्टाइल्स है, जैसे हमारी हेडिंग की एक तरह की स्टाइल होती है, तो मैं वो ऐड कर सकता हूँ, तो ये उसी टाइप का आ जाएगा।
देन वी कैन इंसर्ट डिफरेंट, इसमें एक ऑप्शन है, अगर आपने कोई फॉर्मेटिंग ऐड कर दी इस टेक्स्ट को, आप चाहते हो ऐसा ही टेक्स्ट यहां पे भी आ जाए, अब मुझे पता नहीं मैंने कौन कौन सी फॉर्मेटिंग ऐड कर दी, देन यू कैन यूज दिस फॉर्मेट पेंटर। ये फॉर्मेट पेंटर क्या करता है, आपने अगर कहीं पे फॉर्मेटिंग की उसको रेफरेंस बनाता है और वही फॉर्मेटिंग अप्लाई करता है। मैंने इसको सिलेक्ट किया, अब मैंने इस पर क्लिक किया, अब ये इस टेक्स्ट को रेफरेंस बनाएगा फॉर फॉर्मेटिंग, जहां पे मुझे फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी होगी मैं वहां पे क्लिक एंड ड्रैग कर दूंगा, ये उसको वैसी फॉर्मेटिंग में ला जाएगा। तो ये बहुत इजी आ जाता है। मैं के इसमें ये याद करना पड़ता है ना, ये आपको याद करना पड़ेगा कीबोर्ड, क्योंकि जैसे यहाँ पे मैंने जो यूज किया है ना, मैंने आफ्ताब कीबोर्ड यूज किया है, मोस्ट फोनेटिक यूज करते हैं, तो उसमें डिफरेंट की इसके साथ वो याद करना है। बिल्कुल, ये मैंने याद किया है, मैंने मैट्रिक में याद किया था, इसीलिए मैं फास्ट लिखता हूँ उसमें। नहीं नहीं, ये मुझे याद है बहुत पहले से। तो ये फॉर्मेट पेंटर है। इसके अलावा देन यू कैन गो फॉर इंसर्ट ऑप्शन, आपको सिंबल्स इंसर्ट करने है, आपको इमेजेस इंसर्ट करने है, टेबल्स इंसर्ट करने है, आप सारा यहाँ पे इंसर्ट। इन एडिशन टू दैट यू कैन इंसर्ट ए कवर पेज, क्योंकि जब हम डॉक्यूमेंट बनाते हैं हम कोई स्पेशल सा ब्यूटीफुल सा कवर पेज डालना चाहते हैं। यहाँ पे कुछ माइक्रोसॉफ्ट ने दिए हुए हैं, जैसे ये वाला मैं सिलेक्ट करता हूँ तो मेरा पहला पेज आ गया इसी फॉर्मेटिंग का। या मैं डॉक्यूमेंट का टाइटल दे सकता हूँ, चले पहले ये हटा देते हैं, तो टाइटल दे सकता हूँ, ये पहला पेज आ गया, ठीक है। तो ये इंसर्ट में आता है। इन एडिशन टू दैट आप टेबल्स ऐड कर सकते हो, ये जो कि बहुत ही पावरफुल फीचर है इसमें टेबल्स। तो मैं यहाँ पे टेबल ऐड कर सकता हूँ, इनमें से ग्रिड्स जितनी भी रोज और कॉलम्स लेनी है ले लो और ऐड कर दो, और उसमें आप फिर टेक्स्ट ऐड कर सकते हो। हाँ, इक्वेशन के लिए इसके आता है ना, मैं दिखाऊंगा भी। तो ये टेबल का है, ठीक है। तो कभी कभार क्या आता है, ये टेबल आप लोगों ने बनाया, इसकी फॉर्मेटिंग आप चेंज कर सकते हो, कुछ प्री बिल्ट फॉर्मेट्स है, इनमें से कोई ऐड करना चाहते हो तो आ जाएगा, वरना आप इसकी शेडिंग को कलरिंग इंडिविजुअली चेंज कर सकते हो, ठीक। इसमें आप कॉलम्स ऐड कर सकते हो, कहीं पे भी राइट क्लिक कर दो और इंसर्ट कॉलम टू द लेफ्ट और राइट, जहां पे भी आपको ऐड करना होगा। आप इसमें डिफरेंट ऑप्शंस ऐड कर सकते हो। इन एडिशन टू दैट यू कैन ब्रेक ए टेबल इनटू टू टेबल्स, या अगर किसी टेबल में कोई कॉलम रो आपकी है, आप इसको शिफ्ट करना चाहते हो ऊपर नीचे, ठीक है। ये रो मैंने बना दी, मैं चाहता हूँ ये टॉप पे आ जाए, तो आपको क्या करना है, शिफ्ट आल्ट दबा के रखना है और एरो की से ऊपर ले जाना है, एरो की, देन यू हैव टू यूज द एरो की, अप एंड डाउन आप करोगे तो डाउन, करोगे तो डाउन हो जाएगा। इजी है बहुत ही, क्योंकि बहुत बार ये परेशानी देता है। सिलेक्ट पहले करना है, उसको सिलेक्ट कर दो, एरो की। तो इसके अलावा अगर आप इसको दो टेबल्स में डिवाइड करना चाहते हो, सिलेक्ट कर दो, ठीक है, उस पोर्शन को सिलेक्ट कर दो, यही शिफ्ट आल्ट और नीचे ले जाओ, ये अलग टेबल बन गया, वो अलग है, नहीं टेबल अलग है, ब्रेक हो गया वहां पे, जितनी सेल्स को मैंने सिलेक्ट किया उनका अलग टेबल बन गया, ठीक है। अगर मैं वापस शिफ्ट ये और ऊपर ले जाऊं, ये फिर से मर्ज हो जाएगा, ठीक है। मैं इसको टॉप पे भी ले सकता हूं, शिफ्ट आल्ट और ऊपर ले जाओ, ऊपर ले जाओ, अलग टेबल बन गया, ये देखो यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो ये कुछ शॉर्टकट है, इसमें आप इसका यूज कर सकते हो। ये मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये यूट्यूब पे आप इसको कभी भी देख सकते हो, आई एम रिकॉर्डिंग दिस। तो इन एडिशन टू दैट इंसर्ट में आपकी डिफरेंट पिक्चर्स है, डिफरेंट पिक्चर्स आप इंसर्ट कर सकते हो, अगर आप इस डिवाइस से करना चाहो ठीक, अगर आप नहीं तो माइक्रोसॉफ्ट का जो गूगल इक्वेलेंट है वो है बिंग, ठीक है, जो google.com है वैसा ही माइक्रोसॉफ्ट का है बिंग, हम उसको बहुत कम यूज करते हैं, वहां पे भी आप सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको कोई इमेज चाहिए, जैसे ट्री स्ट्रक्चर, तो ये आ गया ट्री स्ट्रक्चर, और इंसर्ट कर दो, ये ऑनलाइन से आ जाएगा आपको, ये आ गया। देन यू कैन एडिट इट, जब इस पे आप क्लिक करोगे इसमें ये हैंडल्स आ जाएंगे, आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हो, ठीक है, रैप कर सकते हो इसको, कि रैप का मतलब है कि ये टेक्स्ट के साथ कैसा आ जाएगा, तो वो यहाँ पे आपको डिफरेंट ऑप्शंस आ जाएंगी, इसकी पोजीशनिंग कैसे होगी, टेक्स्ट के साथ आ जाएगा या बीच में आ जाएगा, जैसे आप करना चाहो, ये आपकी मर्जी है। या टेक्स्ट रैपिंग में आप इसको इन फ्रंट ऑफ द टेक्स्ट ला सकते हो, फिर आप इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हो, अदरवाइज जब आप इमेज डालते हो
वो स्टिक हो जाता है टेक्स्ट के साथ, आप बोलते हैं आप इसको मैं ऊपर कैसे ले जाऊं, तो देन यू हैव टू डू इन फ्रंट ऑफ द टेक्स्ट, क्लिक ऑन दिस इन फ्रंट ऑफ द टेक्स्ट, नाउ यू कैन मूव इट टू एनीवेयर, अब टेक्स्ट चेंज नहीं होगा, यहाँ जहां आप ले जा सकते हो वहां पे आप इसको डाल सकते हो, ठीक है। तो ये इसको आप बैकवर्ड ले सकते हो क्योंकि ये लेयर्स बन जाती है, अगर मल्टीपल इमेजेस है यू कैन सेंड इट टू बैकवर्ड, यू कैन सेंड इट टू फॉरवर्ड, जैसी आपकी मर्जी है वो आप यहाँ पे कर सकते हो। यू कैन क्रॉप इट, क्रॉप का मतलब है इसके कुछ पोर्शन को आप डिलीट कर सकते हो, जैसे यहाँ पे ब्लैंक स्पेस है, मैं ये नहीं चाहता, इतना ही चाहता, यहाँ पे भी ब्लैंक स्पेस है, तो ये क्रॉप ऑप्शन आपको मिल जाएगी, किस किस्म का क्रॉप करना है, कैसे करना है, वो सारा आप यहाँ पे कर सकते हो, देन क्लिक कर दो कहीं पे तो ये इतना ही बन जाएगा। देन यू कैन इंसर्ट शेप्स, डिफरेंट शेप्स आपकी यहाँ पे आ जाती है माइक्रोसॉफ्ट में, इनमें से कोई भी शेप है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो, आइकन इंसर्ट कर सकते हो, ये ऑनलाइन स्टोर से आपको डिफरेंट आइकन मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत बार हम क्या करते हैं जब हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं या कोई प्रेजेंटेशन या कोई टेक्स्ट हैंडआउट बनाते हैं तो फिर डिफरेंट आइकन चाहिए, फोन का आइकन चाहिए या ट्री का आइकन चाहिए या किसी बॉडी पार्ट का आइकन चाहिए, तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। आइकन पे जाओ, लेकिन नेट चलना चाहिए इसके लिए, कोई कवा चाहिए इंसर्ट कर दो, आ गया कवा, ठीक है, तो कवा भी आ गया। देन यू हैव ऑप्शंस टू इंसर्ट 3D मॉडल्स, जो यहाँ पे हमने बनाते हैं उसके लिए एप्लीकेशन है, 3D मॉडल को हम यहाँ पे इंसर्ट कर सकते। देन देयर इज ए स्मार्ट आर्ट ऑप्शन, स्मार्ट आर्ट क्या है, अगर आपने कोई डायग्राम बनाना है, सर्कुलर लिस्टेड है या साइकिल फॉर्म में है या हायरार्की फॉर्म में है, तो यहाँ पे प्री फॉर्मेटेड कुछ स्मार्ट आर्ट ग्राफिक्स है, तो जैसे मैं इसको लास्ट में कहीं पे इंसर्ट करता हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा टेक्स्ट है ऊपर, अगर आप कहीं पे भी पेज इंसर्ट करना चाहते हो ना, कंट्रोल एंटर दबा दो, नया पेज मिल जाएगा, वहां से सीधे आप नए पेज पे चले जाओ। तो स्मार्ट आर्ट में जाओ और यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं कोई प्रोसेस दिखाना चाहता हूं इस फॉरम में, तो ये आ गया, ठीक है। अब इसमें मैं टेक्स्ट एडिट कर सकता हूं, मैं यहाँ पे सीधे टेक्स्ट लिख सकता हूं, जो भी प्रोसेस में मैं लिखूंगा, स्टेप वन उसके बाद स्टेप टू उसके बाद स्टेप थ्री, इसमें आप टेक्स्ट बॉक्सेस ऐड कर सकते हो, अगर और कोई टेक्स्ट ऐड करना है इसके साथ, यू वांट टू ऐड योर ओन टेक्स्ट वो कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, डिफरेंट फॉर्मेटिंग्स, हाँ इंसर्ट कर दो यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स, उसको लाओ कहीं पे भी डाल सकते हो, ये है ना टेक्स्ट बॉक्स, इंसर्ट में ये आ गया टेक्स्ट बॉक्स, इसको यहाँ पे टेक्स्ट रैप करके इन फ्रंट ऑफ द टेक्स्ट लाओ, ठीक है, फिर उसको मूव करके कहीं पे भी ले जाओ। अब इसमें बैकग्राउंड है वो आप यहां से क्लियर कर सकते हो, शेप किल क्या होना चाहिए, नन, तो ये आप कहीं पे भी आप डाल सकते हो, आप नीचे में आप टेक्स्ट डाल सकता हूं, साइन अप, ठीक है, आ गया ना टेक्स्ट, इसका बॉर्डर भी चेंज कर सकते हो, अगर आप चेंज करना चाहो शेप आउटलाइन यहां पे आती है नो आउटलाइन, तो ये अब यहां पे टेक्स्ट आ गया, आप कहीं पे भी ये आप एडिट कर सकते हो, तो ये इस पे जब आप क्लिक करोगे आपको इसकी फॉर्मेटिंग मिल जाएगी ऊपर, आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो किसी और प्रोसेस में, या आप यहाँ पे डिफरेंट फॉर्मेट्स दिए हुए जिसके साथ आप सेटिस्फाई हो आप डाल सकते हो। तो ये इंसर्ट में आपको डिफरेंट, ये आप चार्ट इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है, उस चार्ट के साथ एसोसिएटेड एक टेक्स्ट आ जाएगा, जैसे मैं यहाँ पे एक लाइन कौन सा वाला कॉलम चार्ट ही डालते हैं, ये आ गया, इसके साथ एक एक्सेल शीट आ जाएगा, उसमें आप टेक्स्ट डाल दोगे, इस टेक्स्ट का ये चार्ट है, ठीक है, जैसे इसमें कैटेगरी वन जिसके जो भी आप यहाँ पे कंटेंट डालोगे उसका चार्ट, जैसे आप एक्सेल में चार्ट बनाते हो तो ये इसमें एक एक्सेल शीट ऑटोमेटिकली इसके साथ एसोसिएट हो जाता है, उसमें आप टेक्स्ट चेंज कर सकते हो, यहाँ पे वो विजिबल हो जाएगा, आपको एक्सेल में जाने की जरूरत नहीं, वहां से फिर चार्ट को कॉपी करके यहाँ लाना है, तो ये एम्बेड हो जाता है यहाँ पे, आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो, डिफरेंट जो भी आपको एक्सेल में ऑप्शन फिर आ जाती है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। Then you can go for screenshot, अगर आप screenshot लेना चाहते हो, ये important है यहाँ पे, ये मैं graphics में भी cover करूंगा, अगर आपको कोई screenshot लेना है किसी भी portion का या कहीं पे भी screenshot लेना है, आपके keyboard पे एक print screen की होती है PRTSCR, है ना, जब मैं उस पर क्लिक करता हूँ आपको ये dialog box मिल जाएगा, most of the times आपको ये dialog box नहीं मिलेगा, तो उसके लिए आपको क्या करना है, you can
क्लिक ऑन जो विंडोज की यहां पे है, देन शिफ्ट एंड देन एस, विंडोज की शिफ्ट और एस, इसको क्लिक किया आपको ये डायलॉग बॉक्स मिल जाएगा। अब यहां पे आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे, आप किसी एक पोर्शन का स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जब आप इसको छोड़ते हो तो ये आपके क्लिपबोर्ड में कॉपी हो जाता है, देन यू कैन पेस्ट इट एनीवेयर, आप इसको पेंट में पेस्ट करो, किसी एप्लीकेशन में पेंट, ठीक है। मैं फिर से करता हूं विंडोज की ये, अगर आपको इरेगुलर लेना है किसी पोर्शन का, ये दूसरी वाली ऑप्शन आपको वो वाला देगा, मैं इस एरिया को लेना चाहता हूं इरेगुलर, इतना ही कॉपी हो जाएगा, आप इसको पेस्ट कर सकते हो, ठीक है, ये इतना ही आ गया। फिर से शिफ्ट विंडोज की एंड एस, आप मल्टीपल लेना चाहते हो, पूरे स्क्रीन का विंडो का लेना चाहते हो, फुल स्क्रीन, तो फुल स्क्रीन आपको मिल जाएगा, कॉपी आ गया। इसको मैं फिर अगर सेव करना चाहूं, पेंट खोलूंगा, वहां पे पेस्ट कर दूंगा और सेव एज, सिंपल स्क्रीनशॉट का है ऑप्शन, ठीक है। तो ये स्क्रीनशॉट आप इससे भी ले सकते हो, तो यहां पे भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और फिर इंसर्ट कर सकते हो, किसी विंडो का स्क्रीनशॉट ले लो वो इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको विंडोज भी यहाँ पे ये वर्ड भी ऑप्शन देता है। दिस वॉज रिगार्डिंग इंसर्ट। अब इस इंसर्ट में आप विकी इंसर्ट कर सकते हो, विकिपीडिया एडियन डिफरेंट आते हैं इसमें, इस पे मैं अभी नहीं जाऊंगा। ऑनलाइन वीडियो अगर आपका कोई है वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो, उसका यूआरएल, जैसे यूट्यूब का कोई यूआरएल है वो एम्बेड हो जाएगा आपके इसमें। आप लिंक्स इंसर्ट कर सकते हो, डिफरेंट लिंक्स जिन पे क्लिक करने के बाद अगर आप उसको फिर वो पीडीएफ में भी कन्वर्ट करोगे तो उस पर क्लिक करने के बाद वो लिंक ओपन हो जाएगी। तो बुक मार्क्स इंसर्ट कर सकते हो, रेफरेंसेज ये आ जाता है किसमें, रेफरेंसेज सेक्शन में, तो जो आप यहाँ पे फिर देख सकते हो, अगर आप फुट नोट्स, एंड नोट्स, रेफरेंसेज ऐड करना चाहते हो वो कर सकते हो, इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं। अगर आप अपने लिए कोई कमेंट या किसी कोलैबोरेटर के लिए कमेंट से ऐड करना चाहते हो, यहाँ पे मैंने ये फॉर्मेटिंग ऐड की हुई है, इसको देख लो, तो वो कमेंट्स आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे। देन यू कैन ऐड हेडर एंड फुटर, जो हर पेज पे आ जाएगा या जहां जैसे आप चाहो, तो वो ऐड कर सकते हो, टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, डिफरेंट फॉर्मेटिंग, डिफरेंट टाइप्स का, यहाँ पे वर्ड आर्ट ऐड कर सकते हो। देन जो कि बिलाल साहब कह रहे थे वो भी निकल गए, इसमें हेडर फुटर ऑप्शन आती है, सिलेक्टेड पेज भी आती है। बिलाल साहब कहां गए? तो ये इक्वेशन है, इफ यू वांट टू इंसर्ट एन इक्वेशन, तो ये इक्वेशन के लिए बहुत सारी इक्वेशन फीचर्स आपको मिल जाएंगी, कुछ तो प्रीबिल्ट है। आप यहाँ पे नई इक्वेशन, आप इंक इक्वेशन भी लिख सकते हो। इंक इक्वेशन का मतलब है अगर आप के पास टच स्क्रीन सिस्टम है तो यहाँ पे आप इक्वेशन लिखोगे, वो इक्वेशन कन्वर्ट हो जाएगी इक्विवेलेंट, रिकॉग्नाइज उसको करेगा। मैं इससे ट्राई करता हूं, जैसे मैं ऐसे लिखता हूं, इंटीग्रल आ गया फ्रॉम जीरो एन टू, ये कुछ लिख नहीं रहा है इस पे, इन्फिनिटी आ गया ना, ठीक। उसके बाद ए ऑफ, यहां से कुछ गड़बड़ कर रहा है, ए ऑफ एक्स, तो इंसर्ट कर दो ये आपको, हाँ ये ऑनलाइन में भी है, दोनों में ऑफलाइन में भी ऑनलाइन। उसके बाद जब आप इक्वेशन इंसर्ट करोगे ना, आपको बहुत सारी ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाएगी, आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो किसी जो भी इक्वेशन आपको डालनी होगी। जैसे मैं यहाँ पे इसके बाद इक्वेशन डालना चाहता हूं, कहाँ गया ये, इंसर्ट इक्वेशन, ये जैसे आपको फ्रैक्शनल चाहिए कहीं पे, ये x डिवाइड बाय वाई, तो ठीक है आप ऊपर ले जाओ इसको, इस पे ये x में की जगह मैं कुछ 3 डालता हूं, यहाँ पे y, कॉम्प्लेक्स इक्वेशन जैसा आप चाहो। जैसे यहाँ पे d है, मैं d की जगह भी x डिवाइड बाय वाई डालना चाहता हूँ, यहाँ पे इक्वेशन डाल दो तो कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, मैंने इसको बहुत बार यूज किया है। तो इसमें बहुत सारे फीचर्स है, चाहे आपको फ्रैक्शनल हो, चाहे स्क्रिप्ट का रिलेटेड हो, रेडियल हो, इक्वेशंस आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया इंसर्ट, देन यू कैन इंसर्ट डिफरेंट सिंबल्स जो फ्रीक्वेंटली यूज होते हैं, या मोर सिंबल्स यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे, डिफरेंट टाइप्स के सिंबल्स है, आप इनमें से देख सकते हो।
हाँ ये बहुत मसला है यहाँ पे। अब उसके लिए आपको ऑप्शन एक है कि आप गूगल पे जाओ, वहां पे कोई सिंबल का नाम दे दो, वो आपको वहां पे दे देता है, उसको कॉपी कर दो, सीधे पेस्ट हो जाता है। इसमें सर्च नहीं है, ये दिक्कत तो मुझे खुद भी होती है क्योंकि इसमें वो ऑप्शन नहीं है। तो देन यू कैन गो फॉर ड्रा, अगर आप यहाँ पे ड्रा करना चाहते हो कुछ तो आप इसका यूज कर सकते हो और सीधे यहाँ पे लिख सकते हो जैसे हमने नोट में लिखा था। देन डिजाइन, पेज की डिजाइनिंग, पैराग्राफ कलर्स कैसे यूज करना चाहते हो वो, वाटरमार्क डालना चाहो, पेज कलर डालना चाहो, पेज बॉर्डर डालना चाहो तो वो ऑप्शन उसको मिल जाएंगे। देन लेआउट, ये मैंने पहले ही कवर किया था इसमें, तो इसको आप चेंज कर सकते हो। देन रेफरेंसेस, यू कैन ऐड एंड नोट्स और फुट नोट, जैसे आप कोई पब्लिकेशन लिख रहे हो तो उसमें आप फुट नोट्स भी डालते हो, एंड नोट्स भी डालते हो, तो अगर आप एंड नोट डालते हो तो जो भी आप सिंबल डालते हो वो लास्ट में आ जाता है। जैसे मैंने कोई टेक्स्ट लिखा उसके बाद मैं रेफरेंस देना चाहता हूँ एंड नोट, तो जैसे ही आप यहाँ पे टेक्स्ट इंक्रीज करोगे, यहाँ पे कोई रेफरेंस दे दोगे आप, जितना आप टेक्स्ट डालोगे लास्ट पे चला जाएगा, ठीक है। इसी तरह अगर आप फुटनोट डालना चाहते हो हर पेज के नीचे, वो भी डाल सकते हो, फुटनोट है यहाँ पे, या आप इसको इंटीग्रेट कर सकते हो। अगर आप एंड नोट सब्सक्राइबर हो, एंड नोट का यूज करते हो, तो एंड नोट जैसे यहाँ पे है तो एंड नोट से आप डायरेक्टली कोई भी साइटेशन यहाँ पे कॉपी करके उसको, वो ऑटोमेटिकली उसको मैनेज करता है, उसकी डिफरेंट जो स्टाइल्स है तो वो आप यूज कर सकते हो, जैसे भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी पब्लिकेशन की तो वो यहाँ पे यूज कर सकते हो रेफरेंसेस में। देन मेलिंग, तो मेलिंग किस काम आता है, अगर आपको कोई लेटर भेजनी है बहुत सारे यूजर्स को, जिसको हम मेल मर्ज कहते हैं, या अगर आपने कोई सर्टिफिकेट बना दी और वो सर्टिफिकेट पे आप डिफरेंट यूजर्स के नाम डालना चाहते, जैसे मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ कुछ, कोई पिक्चर डाउनलोड्स में देखते हैं, कोई ना कोई तो होगी, ये आ गया। तो अब इस सर्टिफिकेट पे मैं कहीं पे जो पार्टिसिपेंट है उसका नाम डालना चाहता हूँ, या कहीं पे जो पार्टिसिपेंट है उसका इंस्टीट्यूशन डालना चाहता हूँ, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, यू कैन यूज दिस मेल मर्ज, जितने भी पार्टिसिपेंट्स आपके होंगे उनकी इंफॉर्मेशन। इसके लिए आपको क्या करना है, फर्स्ट यू हैव टू क्रिएट द सोर्स, तो आप सोर्स यहाँ पे भी ऐड कर सकते हो एक एक करके, आप सोर्स एक्सटर्नल भी रख सकते हो किसी एक्सेल फाइल में, जैसे मैं यहाँ पे एक एक्सेल फाइल बनाता हूँ, तो मैं यहाँ पे रखता हूँ नेम ऑफ द पार्टिसिपेंट, ठीक है, इंस्टीट्यूशन ग्रेड, तो यहाँ पे कुछ डेमी लेते हैं, ग्रेड ए, ग्रेड बी, ग्रेड सी, इसको मैं सेव कर दूंगा अपने ही सिस्टम पे, कहीं पे डेस्कटॉप पे रखते हैं, इसका नाम मैं रखता हूँ सोर्स, ठीक, ये मैंने रख दिया। इसमें मैंने सोर्स रखा, जिन जिन को मुझे सर्टिफिकेट देनी है उनका नाम, पेरेंट है, जो भी आपको रखना होगा। देन व्हाट यू कैन डू, इसको क्लोज कीजिए और यहाँ पे मैं सिलेक्ट रिसिपिएंट्स, जिनको आपको भेजनी है, ठीक है, आप टाइप कर सकते हो, अगर आप कुछ चार पांच ही है तो लिख सकते हो सीधे, या आप एग्जिस्टिंग लिस्ट को यूज कर सकते हो, ठीक है, मैं लिस्ट को यूज कर रहा हूँ, ये मुझे बताएगा सोर्स कहाँ पे है, तो मैंने डेस्कटॉप पे रखा, वो ये सोर्स ओपन, ये आइडेंटिफाई कर देगा, अगर इसमें मल्टीपल शीट है किस शीट को सिलेक्ट करना है, किसमें डेटा है, तो ये पहले शीट में डेटा है, क्या इसमें हेडिंग है फर्स्ट रो पे, मैंने रखी थी हेडिंग, हाँ है, ये चेक करके रखना है नीचे, ओके, ये लिंक हो गया। अब ये कहाँ है, ये वाले, ये जो इंसर्ट मर्ज फील्ड है, ये आ गई, नेम ऑफ द पार्टिसिपेंट, इंस्टीट्यूशन एंड देन ग्रेड आ गया। अब मैं यहाँ टेक्स्ट बॉक्सेस इसके ऊपर फिट कर दूंगा, मैं यहाँ पे इंसर्ट करके एक टेक्स्ट बॉक्स ला रहा हूं, अब इस टेक्स्ट बॉक्स को मैं रैपिंग करके ऊपर ला रहा हूं इन फ्रंट, ठीक है। अब इसमें मैं चाहता हूं कि इस सर यहां पे मैं चाहता हूं कि इस स्टूडेंट का नाम आए, ठीक है, जैसे नेम यहां पे आ जाए, मैं यहां पे इसी मेलिंग में जाऊंगा, इंसर्ट नेम ऑफ द पार्टिसिपेंट आ गया, नेम के बाद यहां पे नेम ऑफ द पार्टिसिपेंट आ जाएगा,
मैं डेमी बना रहा हूँ, अदरवाइज सर्टिफिकेट जब बनाते हैं तो उसको हम अच्छे से बनाएंगे यहाँ पे, तो मैं डेमी बना रहा हूँ। तो इसकी जगह अब उसका ये, अब मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ। यहां पे लिखेंगे इंस्टीट्यूशन, इसको थोड़ा बड़ा करते हैं, और इसकी जगह इसको सिलेक्ट करके इसकी जगह दूसरा रेफरेंसेस में जाओ। दूसरा फील्ड क्या था हमारा, मेलिंग में दूसरा फील्ड हमारा था इंस्टीट्यूशन, तो आ गया ठीक है। उसके बाद आप उसको ग्रेड देख सकते हो। अब नाउ यू कैन प्रीव्यू इट, यहां पे प्रीव्यू पे क्लिक कर दो, ये आपको दिखाएगा। ये देखो पहला वाले की जगह ये आ गया, दूसरे वाले की जगह ये आ गया, तीसरे वाले की जगह तीसरा आ गया ठीक है। जब आप सेटिस्फाई हो इसकी एडिटिंग के साथ, देन यू कैन एडिट ईच इंडिविजुअल, जितने अगर जैसे 100 रिकॉर्ड्स है तो 100 पेजेस आ जाएंगे आपके डॉक्यूमेंट में। आप इसको प्रिंट कर सकते हो डॉक्यूमेंट को, या मेल कर सकते हो स्टूडेंट किसी को। तो मैं इंडिविजुअल को नहीं, ये आउटलुक जो इसके साथ इंटीग्रेटेड है उसी में इसको खोल देगा, तो आउटलुक इसके लिए काम आता है। तो मैं इनको करना चाहता हूँ, तो ये डॉक्यूमेंट आ गया, और इसके लास्ट में मुझे ये एक तो आ गया कवर, उसके बाद फिर ये जितने भी पेजेस आपके आएंगे हर स्टूडेंट के लिए आ जाएंगे, इसमें 4-5 पेजेस है तो हर एक के लिए आ जाएंगे। तो ये आ गया दूसरा स्टूडेंट, उसका नाम, तो ये आ गया तीसरा स्टूडेंट लास्ट में ठीक है। अगर एक ही पेज की होगी तो 3 पेजेस बन जाते हैं यहाँ पे। देन इसको आप क्या कर सकते हो, इसको आप PDF सेव कर सकते हो या इनको मेल कर सकते हो, जैसा भी आपको उनको सर्टिफिकेट। तो दिस इज द इजिएस्ट वे टू क्रिएट सर्टिफिकेट्स, अगर आपको ऑफलाइन सर्टिफिकेट्स फिर क्रिएट करनी होगी तो यू कैन मेक यूज ऑफ दिस। तो ये है मेलिंग, किस काम आता है हमारा मेलिंग। तो ये डॉक्यूमेंट अलग से बन जाता है, मैं इसको सेव नहीं करूंगा, जो हमारा वो भी तरीका है, उसके लिए एड ऑन एक आता है इसके, ऐसे इसमें नहीं है, सर्टिफाई में आता है, इसमें भी एक एड ऑन आता है, उसके थ्रू हम कर सकते हैं। या मैं मोस्टली क्या करता हूँ, अगर मुझे काम होगा मैं इसको PDF में कन्वर्ट कर दूंगा, फिर PDF जो रीडर होता है या एडिटर होता है उसमें एक एक पेज को अलग निकाल देता हूँ, फिर उनको सेंड कर सकता हूँ, तो उसके लिए भी ऑप्शन है। या इसमें डिफरेंट सॉफ्टवेयर एडिंग आते हैं इसमें। देन दिस इज रिव्यू, प्रूफिंग के लिए काम आता है, अगर आप इसको ट्रैक करना चाहते हो चेंजेस, अगर मल्टीपल इसको यूज कर रहे हैं यूजर्स इसको, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। यू कैन डायरेक्टली लिंक इट टू द नोट्स, अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट बना दिया नोट्स में लिंक कर दो, वहां लिंक हो जाएगा, स्टूडेंट को भेज दो, वो इसको ओपन कर सकता है ठीक है। तो ये बात, तो यहाँ पे लेआउट है, अगर आप इसको रीड मोड में देखना चाहते हो तो ठीक है, एस्केप डाल दो वापस जाओ, प्रिंट लेआउट या वेब लेआउट में, ऐसे वेब पे आता है। तो ये दीज आर डिफरेंट लेआउट्स दैट यू कैन स्विच टू, ये यहाँ पे भी है नीचे पे भी। यू कैन जूम इन और जूम आउट, अगर फॉन्ट छोटे है तो थोड़ा सा बड़ा कर दो ताकि आपकी आईज पे स्ट्रेन ना पड़े, क्योंकि आप अगर छोटा लिख रहे हो और फिर टाइपिंग कर रहे हो तो आंखों पे स्ट्रेन पड़ जाता है, तो आप इसको बड़ा कर सकते हो ठीक है। इसके अलावा व्यू में आपको ऑप्शंस आ जाएगी आउटलाइन, अगर आपने डॉक्यूमेंट बनाया उसका आउटलाइन देखना है कि कहाँ पे क्या पेज, जैसे आपको पावर पॉइंट में आ जाता है वो देख सकते हो यहाँ पे। तो इन एडिशन टू दैट ग्रिड लाइन्स, अगर आपको फाइन कंट्रोल चाहिए ग्रिड लाइन्स आप देख, ये खाली विजिबल होती है प्रिंट में नहीं आती है, खाली लोकेशन के काम आती है, अगर आपको इमेजेस है एग्जैक्टली लोकेट करनी है कहाँ पे डालनी है तो ये ग्रिड्स आप डाल सकते हो। ये रूलर जो मोस्टली हिडन होता है, जब आप नया इंस्टॉल करते हो फिर बोलते हैं ये कहाँ गया, इसमें तो कहीं पे रोलर ही नहीं है ऊपर, तो आप यहाँ पे जा सकते हो, ये रोलर व्यू में है, इसको एनेबल कर सकते हो। तो नेविगेशन पेन आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, अगर आप सर्च करना चाहते हो कुछ तो जूम, ये पेजेस के लिए ये डिफरेंट ऑप्शंस है इसकी, तो देन यू कैन ऐड डिफरेंट एडवांस देन हेल्प। सो दीज वर डिफरेंट फंक्शनैलिटीज ऑफ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो आप लोगों ने वर्ड देखा, हमने वन नोट देखा, हमने ऑफिस 365 देखा कैसे सब्सक्राइब करते हैं उसको। तो इस लेक्चर में मैंने इसलिए कहा था ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसमें बहुत सारा कवर करने जा रहा हूँ, तो इसमें बहुत सारे टूल्स हमने कवर कर दिए। इन एडिशन एडवांस इसमें बहुत सारे आते हैं, वैसे इंस्टॉल नहीं करने चाहते अगर कोई सोर्स है, जो आप अभी कह रहे थे इंडिविजुअल को फिर ये पे भेजना, तो उसके लिए मैंने ये एक एडान किया है, इसके थ्रू मैं कर सकता हूँ। इन मर्ज टू इंडिविजुअल डॉक्स या मर्ज प्रिंट एंड स्टेबल, हर एक को अलग अलग डॉक्यूमेंट जाता है, उसमें एक फील्ड रखना है ईमेल एक्सेल में ही, उसी ईमेल पे ये भेज देगा उसको
तो ये एड ऑन आता है इसमें। तो ये था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और डिफरेंट फंक्शनैलिटीज। अगर इसके बाद आपको कोई क्वेश्चन है देन यू कैन आस्क, अदरवाइज वी विल कंक्लूड। हाँ आता है ना वो, आप यहाँ पे नहीं नहीं चेंज हो जाता है ना इसी, इसमें ऑप्शंस आती है जब आप टेक्स्ट, ठीक है मैं दिखाता हूँ। नहीं नहीं पेज का कलर होगा ना वो यहाँ पे आपको चेंज करना है, ये जो ऑप्शन है ना ये वाली, यहाँ पे नो कलर करना है। नहीं वो देखना है ना उसमें कौन सी फॉर्मेटिंग है उसने, कई वो टेक्स्ट कई बार कभी कभार क्या आ जाता है जब आप कॉपी करते हो तो वो एज टेबल आ जाता है, वो टेबल आ जाता है, फिर टेबल की सेटिंग में जाना है वहां पे क्लिक, या कई भी पिक्चर आ जाता है, कई भी टेक्स्ट बॉक्स आ जाता है, वैसी फॉर्म नहीं। आप एक काम किया करो, जब आप पेस्ट करते हो ना आपको पेस्ट की कुछ ऑप्शन यहाँ पे आ जाती है, जैसे मैं इसको कॉपी करता हूँ, अगर आप राइट क्लिक करोगे ना फिर पेस्ट की डिफरेंट ऑप्शंस आपको आ जाती है। अगर आप देखोगे फ्रॉम सोर्स फॉर्मेटिंग जो वहां की है वही आ जाएगी, यहाँ पे एक ऑप्शन है आप खाली टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हो, फिर फॉर्मेटिंग नहीं आएगी, जो सिर्फ टेक्स्ट आ जाएगा यहाँ पे, राइट क्लिक कर दो और पेस्ट में आपको ये ऑप्शन आ जाएगी। हाँ एक ही फॉर्मेट किया तो कंट्रोल ऑल करके सिलेक्ट करना है। अभी मैं एक और ऑप्शन दिखाता हूँ जो कि काम आता है, इसमें एक ऑप्शन है दोज आर कॉल्ड मैक्रोस। अगर आपको कोई रेपिटेटिव वर्क है ना, रेपिटेटिव वर्क, जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैं यहाँ पे एक लिस्ट ले रहा हूँ, एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ, रेपिटेटिव जो आप कर रहे हो ना वो रेपिटेटिव वर्क है, उसके लिए आप मैक्रो यूज कर सकते हो, वो आपको ऑटोमेट करके देगा। मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे मेरे पास ये लिस्ट है, कोई लिस्ट लाते सोर्स है यहाँ पे, मैंने इसको कॉपी किया, मैं इसको पहले नोटपैड में डालता हूँ, नोटपैड में इसलिए क्योंकि अगर मैं डायरेक्टली इसको वर्ड में लाऊंगा तो इसको टेबल बना देगा। मैंने नोटपैड में कॉपी किया, ठीक है, अब मैं जा रहा हूँ इसको वर्ड में ला रहा हूँ। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि इस टेक्स्ट को, इस पर रेपिटेटिव वर्क करना है, हर ये टेक्स्ट जो है कामा के बाद दूसरा वाला ऊपर आ जाए, ठीक है, या कोई और ऑप्शन आपको डालनी है, आप क्या चाहते हो, ये जो पहला वाला है इसके पहले भी ब्रेस एक आनी चाहिए, लास्ट में भी ब्रेस एक आनी चाहिए, उसके बाद सेमीकोलन, उसके बाद दूसरी एंट्री आनी चाहिए, ठीक है, ऐसा चाहते हो। अब ये आपको हर बार करना है, फिर यहां करना है, फिर एंड पे जाना है, फिर ऐसा करना है, फिर सेमीकोलन, ठीक है, अगर थाउजेंड होंगे तो उनके लिए करना होगा। यू कैन ऑटोमेट कैसे कर सकते हो, उसके लिए आप मैक्रोज का यूज कर सकते हो, मैं भी दिखाता हूं आपको। आप यहाँ पे इसमें मैक्रोज मैंने शायद डिसेबल किए हैं, आप यहाँ पे मैक्रो लिखो, यहाँ पे सर्च ऑप्शन आती है ना, यहाँ पे ये मैक्रो आता है, रिकॉर्ड मैक्रो, ठीक है। अब पहले क्या करना है, जहां से आपको शुरू करना है कर्सर वहां पे रखना है, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूं यहाँ पे, नहीं ले रहा है, तो कर्सर मैंने रखा, उसके बाद मैं यहाँ पे मैक्रो में जा रहा हूं और रिकॉर्ड मैक्रो, ठीक है। अब इस मैक्रो को रिकॉर्ड करने के लिए यू कैन आइदर ऐड ए बटन और ए कीबोर्ड शॉर्टकट, मैं कीबोर्ड शॉर्टकट एक ऐड करता हूं, मैं यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट कंट्रोल और होम डाल देता हूं, शॉर्टकट मैंने रखा कंट्रोल और होम, ठीक है, उसके बाद एसआई एंड क्लोज, अब मैक्रो रन हो रहा है, ये देखो आप कर्सर पे देखोगे तो यहाँ पे एक कैसेट जैसी आ रही है, मैक्रो चल रहा है, ये आप मेरी एक्शंस देखेगा ये क्या करेगा, जब भी मैं वो शॉर्टकट की दबाऊंगा ये फिर वही करेगा। मैं क्या चाहता हूं, मैं पहले एक ब्रेस चाहता हूं, फिर मैं एंड पे जाना चाहता हूं, एंड, ठीक है, वहां पे एक और ब्रेस देना चाहता हूं, उसके बाद सेमीकोलन,
उसके बाद डिलीट एक ऊपर आना चाहिए, ठीक है, ऐसी ऑप्शन होनी चाहिए। तो अब मैं क्या करता हूं, अब मैं मैक्रो को स्टॉप करता हूं। हो गया, अब देखो मैं क्या करता हूं, अब मैं वापस जाता हूं मैक्रोज पे, व्यू मैक्रोज, ये मैक्रोज हमारी है जो मैंने इंसर्ट किए हुए। अब मैं यहां पे शॉर्टकट यूज करूंगा, मैं इसके स्टार्ट में जाता हूं, मैं कंट्रोल और होम रखा था मैंने, ये देखो ये खुद कर देगा, ये ऑटोमेट कर रहा है। अब मैंने शॉर्टकट की, ये जो मैंने इसको कहा ये वही कर रहा है अब रिपीटेडली, ऐसा ही। अगर आपको कोई फॉर्मेटिंग चाहिए आप एक जगह पे डाल दो वो फॉर्मेटिंग, फिर आप उसको रिपीट कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ दिस मैक्रोज, ठीक है। तो मैक्रोज इसमें बहुत काम आते हैं, इसमें यू कैन मेक यूज ऑफ दिस। एनी अदर क्वेश्चन? सो थैंक्स फॉर लिसनिंग टू दिस लॉन्ग एंड बोरिंग लेसन। हाँ जब मुझे गो कैसे, कहाँ पे वर्ड में रखा आपने? नहीं, इनपेज तो डिफरेंट सॉफ्टवेयर है ना, वो डिफरेंट काम करता है, वो डिफरेंट है। अगर आपको इनपेज की जगह आपने वर्ड यूज किया होता, कोई कीबोर्ड आपको याद होगा? आप इनपेज में कौन सा कीबोर्ड यूज करते हो? कश्मीरी का करते हो ना, वो कीबोर्ड इस पे भी इंस्टॉल होता है, मैं आपको दूंगा, वर्ड में लिखता है वो, मैं दूंगा आपको वो कीबोर्ड। कश्मीरी जो स्क्रिप्ट है वो नहीं लिखता, मैं कश्मीरी आपको दूंगा ना कीबोर्ड, जो आपको इनपेज का कीबोर्ड है ना वही इंस्टॉल करके दूंगा, वर्ड में चलेगा, ठीक है। अभी मुझे याद नहीं इसमें अगर सेव कहीं पे होगा, मैं देखता हूँ पहले, अगर ये होगा मैं अभी दिखाऊंगा आपको, अदरवाइज वी विल कंक्लूड। इनपेज है कहीं पे, इनपेज या इनपेज प्रोफेशनल डेमो, इसमें डिफरेंट कीबोर्ड्स है मेरे पास, ये देखो आफ्ताब अरेबिक, अरेबिक कश्मीरी, ये कश्मीरी कीबोर्ड में आपको दूंगा, ये आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। ये इंस्टॉल करने के बाद देखो मैं इसको इंस्टॉल करता हूं, कहां गया, आ गया इंस्टॉल, कश्मीरी हैज बीन इंस्टॉल सक्सेसफुली। ये है लैंग्वेज प्रेफरेंसेस, हाँ इंस्टॉल करना है आपको, एक मिनट ये कहाँ गया, निष्कून पकने में ये कहाँ चला गया, ना ना सोया रही थी कीबोर्ड कश्मीरी, अब मैं देखता हूँ यहाँ पे आ जाएगा, ये आ गया क्वेश्चन, मैं देखता हूँ काशुर लैंग्वेज, इसमें कीबोर्ड तो आ गया इसमें, ये कीबोर्ड चाहिए, नहीं नहीं वो वाला कीबोर्ड जो मैंने अभी इंस्टॉल किया ना वो कहाँ गया, जो मैंने अभी इंस्टॉल किया ना वो वाला आना चाहिए, कुछ वही वाला सिलेक्ट करना है यहाँ से, ये नहीं जो मैंने अभी किया, नहीं नहीं ये लिखता है मैंने यूज किया है, अभी मैं देखता हूँ इसमें सेटिंग क्या है, मैं आपको ये पता, मैंने यूज किया है,
नहीं लिखा, मैंने लिखा है ये, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ना, मैंने इसमें लिखा है वो। अब मुझे याद नहीं इस कीबोर्ड का नाम क्या आता है यहाँ पे। ये वाला नहीं, मैं ये बाद में आपको दिखता हूँ, लेकिन मैंने ये यूज किया है। मैंने ये सारे कीबोर्ड इसीलिए रखे, मैं इनको यूज करता हूँ, तो मैं आपको बाद में बता दूंगा इसमें क्या है, ठीक है। सो फिलहाल हम स्टॉप शेयरिंग करते हैं। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस लॉन्ग एंड लेंथी लेक्चर। सी यू सून इन नेक्स्ट लेक्चर, प्रोबेबली टुमारो। थैंक्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।